أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اس نشست میں انشاءاللہ اصل موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی وہ یہ کہ احادیث ضعیفہ و موضوعہ کے انتشار کے اسباب کیا ہیں اور اس کے مضر اثرات کیا ہیں. میں نے مغرب کی نماز سے قبل بھی بتایا تھا کہ اس کی اسباب اور اس کے مضر اثرات اس قدر زیادہ بھی ہیں, سنگین تو ہیں ہی, اس قدر کثرت سے ہیں کہ ہم اس مختصر سے وقت میں اس کا احاطہ نہیں کر سکتے, ناممکن سی بات ہے. میں کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ بات سمجھنے میں آسانی ہو. اس کی سنگینی, احادیث ضعیفہ کی وجہ سے جو مشکلات درپیش آتے ہیں, یہ کس قدر مصیبت ہے امت مسلمہ کے سر پر. شیخ البانی رحمہ اللہ جنہوں نے زندگی کا کل حصہ اس عظیم کام کے لیے لگایا, آپ کی زبانی سنی. اس شیخ البانی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, شیخ البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, یہ سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ والموضوعہ کی پہلی جلد ہے, اس کا جو مقدمہ ہے کافی طویل ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بطور تمہیدی کلمات کے کہ عبارت سنیے گا, ایک ایک کلمے پہ غور کیجیے آپ کہ کس قدر درد بھرا انداز ہے شیخ البانی کا رحمہ اللہ. میں عبارت کا ترجمہ نہیں کروں گا, مفہوم سمجھا دیتا ہوں. آپ اصحاب علم ہیں چونکہ بات ریکارڈ ہو رہی ہے. اتنے واعظین ہیں, اتنے قصاص ہیں, اتنے کاتبین ہیں, اتنے مطلب لکھنے والے لوگ ہیں, ممبر پر چڑھنے والے لوگ ہیں, اخبارات میں لکھتے ہیں, بڑی کانفرنسیں کرتے ہیں, امت کا درد رکھتے ہیں, امت کی حالت کو بحال کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس صورتحال پر کیوں توجہ نہیں دلائی جاتی؟ احادیث ضعیفہ و موضوعہ اتنی بڑی مقدار میں امت مسلمہ میں در آئی ہیں, بلکہ جو ہے تمیز ہی نہیں رہی ہے کہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے, بلکہ کبھی کبھار تو تعجب ہوتا ہے کہ حدیث صحیح بخاری میں ہو اور ایک موضوع ہو, کوئی فرق ہی نہیں رہتا بیان کرنے کے انداز میں. شیخ البانی نے کہا رحمہ اللہ, ایک عظیم مصیبت ہے امت مسلمہ پر, اور میں کسی کو استثنا بھی نہیں کر سکتا کہ یہ اور یہ ہوں گے جو بچ رہے ہیں اس سے. ہاں کچھ بخاری, یحییٰ بن معین اور جو ہے احمد بن حنبل وغیرہ وغیرہ, اس طرز کے کچھ لوگ ہیں, ان کو چھوڑ کے میں کسی کو مستثنا نہیں کر سکتا, سب اس دلدل میں ہیں. اور جو ہے حدیث کا درجہ بیان نہیں کرنے کی وجہ سے امت مسلمہ اس کو استنادی حیثیت دے چکی ہے. آگے اس پر میں ایک گفتگو کروں گا انشاءاللہ. تو شیخ البانی رحمہ اللہ نے یہ بات بھی لکھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ منظور تھا کہ اس صورت حال سے واقف کرایا جائے, امت کو آگاہ کرایا جائے, امت کو صحیح احادیثوں پر قانع کروایا جائے, اور احادیث ضعیفہ سے انہیں دور رکھا جائے, اور محدثین نے جو اصول اور ضوابط متعین کر رکھے ہیں, جو ٹھوس ہیں, جامع ہیں, اور اپنے اندر بہت گہرائی رکھتے ہیں, ان اصولوں کی بنیاد پر کام کیا جائے. دیکھیں ایک شخص نے ایک عظیم کام کیا ہو اور لطیف پیرائے میں اپنا اظہار کرتا ہو, لا باس. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس نقطۂ نظر کو اپنی کتابوں میں بھرا کر کئی جگہوں پر لکھا.
लीजिएगा उसका। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह एक और जगह पर लिखते हैं, उनकी जो किताब है अल अदबुल मुफरद शेख इमाम बुखारी की रहमतुल्लाह, उसको सही और ज़ईफ़ अलग किया है शेख अल्बानी ने रहमतुल्लाह, हमारे पास है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसका जो ज़ईफ़ अल अदबुल मुफरद है उसका जो मुकद्दमा है वो पढ़ के देखें, वो मेरे पास नहीं है। हमारे पास जो है सही और ज़ईफ़ एक जा है एक ही किताब में, उसी तरतीब से जो इसी तरतीब से इमाम बुखारी ने लिखा है, बस हुक्म लगा हुआ है उस पर। सही और ज़ईफ़ अलग है और उस पर शेख अल्बानी का काम है मुफसल। तो वो जो ज़ईफ़ है ज़ईफ़ुल अदबुल मुफरद, उसके मुकदमे से मैंने शामिला से नोट किया है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह लिखते हैं वअलम अन्न तहरीफ़ा, गौर कीजिए, ख़ासकर मेरे और आपके लिए बहुत बड़ी नसीहत है। वअलम अन्न तहरीफ़ा अल हदीस ज़ईफ़ अम्र वाजिब व हतम लाजिम अल कुल मुस्लिम يتعرض لتحديد الناس لتحديث الناس وتعليمهم ووعظهم। हर मुसलमान जो मुसलमानों से मुखातिब हो रहा है दर्ज देने के एतबार से, वाज के एतबार से, बतौर खतीब के उम्मत मुस्लिमात खिताब करने के लिए जो भी मुसलमान खड़ा हो रहा है उसके लिए हदीस ज़ईफ़ की तारीफ़ जानना ज़रूरी है। हदीस ज़ईफ़ की तारीफ़ क्या है? जिसमें हदीस सही की शुरुत ना हो, तो हदीस सही की शुरुत मालूम करना है उसको, वो क्या है? तो शेख अल्बानी ने कहा रहमतुल्लाह वअलम अन्न तारीफ़ अलल हदीस ज़ईफ़ अम्र वाजिब व हतम लाजिम अला कुल मुस्लिम यतअर्रद लितहदीस अन्नास व तअलीमिहिम व बअज़िहिम। अब देखिए, वक़द अखल बिही जमाहीरुल मुअल्लिफीन वल वुआज़ वल खुतबा فإنهم كثيرا ما يروون من الأحاديث ما لا أصل له غير مبالين بنهيه صلى الله عليه وسلم عن التحديث عنه إلا بما صح كقوله صلى الله عليه وسلم إياكم وكثرة الحديث عني فمن قال علي فليقل حقا أو صدقا ومن تقول علي ما لم أقل فليتبوأ मक़ादहु मिनन नार। इस हदीस की तकरीर वगैरह उसी में देख लें आप। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि जो उम्मत मुस्लिमा से दीन की बातें बताने के लिए खड़ा हो रहा है, कितनी अहमियत है, देखिए इसकी कितनी अहमियत है। अल्लाह अकबर। जो शख्स भी, भले ही आप अंजुमन में तकरीर कर रहे हैं उस वक्त भी, आप बतौर खतीबी मेम्बर पर चढ़ रहे हैं उस वक्त भी, आप दर्ज दे रहे हैं, आप घर में बैठ के किसी को बात बता रहे हैं, चलते फिरते किसी ने आपसे सवाल किया, आप एक दीन का मसला बता रहे हैं, आपको इसका इल्म होना चाहिए कि हदीस रसूल है कि नहीं है, ये नबी की तरफ इसकी नस्बत सही है कि नहीं है। शेख अल्बानी ने कहा रहमतुल्लाह बड़ी तादाद में मुअल्लिफीन किताबें तहरीर करते हैं, किताबें लिखते हैं, वाज व नसीहत करते हैं, तकरीरें करते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की ये जो हदीस मुबारक है कि जो मुझ पर कहेगा मेरी तरफ नस्बत करके मैं कहाँ हूँ और वो बात सही है, मेरी तरफ नस्बत सही है, तब कहे, नहीं है तो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले, परवाही नहीं है इसकी, इतने गाफिल हैं कि इसकी परवाह ही नहीं है। किस कदर लापरवाह इंसान है, किस कदर जरी इंसान है, मिंबर पे मिंबर रसूल पे खड़े हैं और इतनी जुरत है कि रसूलुल्लाह का नाम लेके बयान कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने ऐसे कहा। देखिए, बहुत मुमकिन है, एक आदमी ने तलाश किया, मालूम किया, तहकीक किया अपनी ताकत के मुताबिक, फिर उसको मालूम हुआ कि बयान करने के बाद वो हदीस रसूल नहीं थी, लेकिन जिसने कहा मुझे नबी के नाम है करके कहा, नबी की हदीस है करके कहा, सही हदीस है करके बताया, लेकिन अब जब उसकी सूरत हाल से वाकिफ हो चुका है, वो जितनी कोशिश कर सकता है करके उसका इजाला करना चाहिए। अगर एक ही जगह का खतीब है तो उसको आने वाले जुमा में बोल देना चाहिए कि गुज़िश्ता जुमा जो मैंने हदीस बयान की थी ना, वो जो दुरुस्त नहीं है, वो नबी की तरफ नस्बत दुरुस्त नहीं है। आज का माहौल तो बहुत अच्छा माहौल है माशाल्लाह, इस लिहाज से कि जितने लोग उसके सामीन रहे हैं वो उनकी तरफ वो बात आम कर दे सकता है, ये मेरे इल्म में बात नहीं थी जो मैंने नबी के नाम लेकर के कहा है। अल्लाहुल मुस्तान, ये चीज़ बड़ी अहम है। नसरुल्लाह सलामा। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने जो लोग अहादीस सहीहा
को अहादीस ज़ईफ़ा से अलग करके नहीं पढ़ते हैं, या उम्मत के वो उलमा जिन्होंने सही अहादीस को अहादीस ज़ईफ़ा से अलग करके बयान किया है उनकी तहकीकात से इस्तिफादा नहीं करते हैं और लापरवाही बरतते हैं, हदीस ज़ईफ़ से इस्तदलाल करते हैं, हदीस ज़ईफ़ लोगों को सुनाते हैं और उम्मत मुस्लिमा पर उसके जो बुरे असरात हैं उससे मुतनब्बा नहीं होते हैं। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने उन लोगों के बारे में लिखा, ये जो किताब है ये इमाम ज़हबी की किताब है रहमतुल्लाह, अल-उलू लिल-अली अल-गफ़ार। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह जो हैं शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह के बहुत अकीदतमंद, सीयर आलम नुबला में आपने सबको लिखा, जो सलफ़ी थे उनको भी लिखा, जो गैर सलफ़ी थे उनको भी लिखा, लेकिन जो है जो सलफ़ी होते हैं उनकी मतलब जम के तारीफ़ करते हैं, साहिब सुन्ना इन अल्फाज में ज़िक्र करते हैं, जो गैर सलफ़ी होते हैं उनका वो ऐब ज़रूर बताते हैं और उम्मत को उनसे तहज़ीर करवाते हैं इंसाफ़ और दियानतदारी को मलहूज़ रखते हुए। सीर आलम नुबला है, आप पढ़ सकते हो उनको, इतना मुनसिफ मुअर्रिख इमाम ज़हबी का हम पल्ला मिलना मुश्किल है उम्मत मुस्लिमा को, इतना मुनसिफ माशाल्लाह बशर हैं, लेकिन ताजुद्दीन अस्सुबकी को जो है वो कभी हज़म नहीं हुए इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह, उनके सलफ़ी होने की वजह से वो यहाँ तक भी कह देते हैं कि इब्न तैमिया की सोहबत ने बिगाड़ा है उनको, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं तबक़ात शाफ़िया में। तो हाफिज़ अबू अब्दुल्ला ज़हबी रहमतुल्लाह उनकी किताब है, इस किताब की सख्त हाजत थी उम्मत मुस्लिमा के अंदर मुहक्क़क़ अंदाज़ में पेश करने की। उस्ताद ज़ुहैर अश्शावीश रहमतुल्लाह उन्होंने शेख अल्बानी रहमतुल्लाह को इसकी तरफ तलब की, उनके सामने तजवीज़ रखी और मुतालबा किया कि इस किताब की तखरीज की जाए, तहकीक की जाए इसकी इफादियत के पेश नज़र। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि किताब की जो असल सूरत है उस सूरत में जो तहकीक करके सामने नहीं आना चाहिए, इस किताब को मुख्तसर करना चाहिए और मुख्तसर करने का एक ख़ास तरीक़ा है, उस एतबार से ही इसको सामने लाना चाहिए। हमने अभी एक मुसाबका रखा तलखीस के नाम पर, क्यों इसलिए कि जो किताबें लिखी जाती हैं उसके कई तरीके होते हैं, वो मेरा मौजू नहीं है, मैं आपको ज़िमनन बात बयान कर देता हूँ, कभी कभी जब बातें आ जाती हैं तो उसको नोट कर लेना चाहिए, ज़िंदगी में काम आती हैं। हमने उस वक्त बताया था आपको कि जो कलम से जो खिदमत होती है उसकी कई शक्लें हैं, जैसे आप शराह लिखते हैं, जैसे आप यानी मुख्तसर करते हैं, कोई मुख्तसर किताब है उसकी शराह लिखते हैं, ऐसी कई शक्लें हो सकती हैं। तलखीस भी एक शक्ल है, मुख्तसर भी एक शक्ल है, मालूम होना चाहिए। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह का इस किताब का मुकदमा पढ़ के देखिए कि शेख अल्बानी रहमतुल्लाह इस बात से राज़ी नहीं थे कि इस किताब को असल सूरत में जो तहकीक करके सामने लाया जाए, कहा कि इसको मुख्तसर करना चाहिए और इस इख्तिसार की अहमियत बताई आपने। बल्कि शेख ज़ुहैर अश्शावेश रहमतुल्लाह कहते हैं कि शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने उसकी कुछ असबाब बताए मुझे, हम सफ़र उम्रा पर थे, ये सारी चीज़ें हमारे सामने आईं, तब मैं मुतमईन हुआ कि हाँ मुख्तसर होकर ही सामने आना चाहिए। उसकी जो वजूहात बताए हैं शेख अल्बानी ने रहमतुल्लाह, वल्लाह इस इख्तिसार के लिए अलग से दुआ निकलती है उनके लिए, यह मैं नहीं बता सकता आपको, गुंजाइश नहीं है उसकी, लेकिन मैं आपके क्या सामने ये नुक्ता रख रहा हूँ और जो असाबे इल्म देख रहे हैं वो ज़रूर इस नुक्ते को मलहूज़ रखें उसको पढ़ते वक्त। तो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह का ये इस किताब का जो मुकदमा है, देखिए हम किसी और दुनिया में रहते हैं जल्दी समझ नहीं पाते हैं, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की नज़र आलमी नज़र है, हम इस एक एरिया में रहकर के इस एक इलाके में रहकर के शेख अल्बानी पर नक़द कर सकते हैं, आलमी सतह की नज़र रखिए, आलमी सतह की सोच रखिए, फिर बड़े लोगों की बातें, बड़े लोगों का किरदार, बड़े लोगों का एक कलिमा समझ में आता है कि क्या बात है, असबाब क्या होते हैं, पस मंज़र क्या होते हैं। तो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह मुत्तफ़क़ तौर पर बिला निज़ा इस दौर के इमाम अहली सुन्ना है, आपकी नज़र आलमी नज़र है, इस किताब के मुख्तसर करने में और हमारे मौजू से इसका जो जोड़ है बहुत गहरा है, आप ज़रूर पढ़िएगा, मैं यहाँ पढ़ करके नहीं सुना सकता सारी चीज़ें, मेरे मौजू से मुतालिक जो बात है
शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने जी देखिए इबारा सुनिएगा आपकी। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इस किताब में और इन जैसी किताबों में ज़ईफ़ अहादीस भी होते हैं, अहले इल्म कभी तंबीह नहीं करते, सुकूत इख्तियार कर लेते हैं, उसका भी खमियाजा भुगतना पड़ता है उम्मत मुस्लिमा को, सिर्फ सुकूत। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह ने कहा, सुनन अबी दाऊद से मुताल्लिक जो रिसाला लिखा आपने है ना हमारे पास, तो इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह ने लिखा कि इदा काना वहनन शदीदन बयंतुहु, अगर इसमें कोई हदीस बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ है, इदा काना वहनन शदीदन बयंतुहु, तो मैंने उसे वाज़े कर दिया है। तो कुछ जगहों पर बयान नहीं करते, सुकूत इख्तियार कर लेते हैं। नादान ये समझता है कि आपका सुकूत इस हदीस के यानी साले होने की दलील है, इस हदीस के सही होने की दलील है। बात ऐसी नहीं, तमामुल मिन्ना का मुकदमा पढ़ के देखिए, शेख अल्बानी ने तंबीह की इस बात पर। हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह दसियों अहादीस में फतहुल बारी में सुकूत इख्तियार करते हैं, उस पर दिरासा हुआ है। अल अहादीस अल्लती सकत अलैहा अल हाफिज़ इब्न हजर फी फतहुल बारी, दिरासा हुआ है उस पर। आप सुकूत इख्तियार करते हैं तो उसके सेहत की दलील नहीं है। अब्दुल अज़ीम अल मुनज़िरी रहमतुल्लाह मुख्तसर सुनन अबी दाऊद पे सुकूत इख्तियार कर लेते हैं, इमाम अबू दाऊद के सुकूत पर वो भी सुकूत इख्तियार कर लेते हैं, तो सुकूत उसके सेहत की दलील नहीं है। आगे उस पर मुस्तकिल दिरासा करूँगा मैं इंशाल्लाह आज के मौजू पे। तो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह इस उनकी जो असल किताब है, तो बहुत सारी किताब अहादीस से मुतालिक इमाम ज़ाहबी ने साफ लफ्ज़ों में कहा, इस हदीस को मैंने तहज़ीर कराने के लिए नकल किया हूँ, एहतजाज के तौर पर नहीं। यह हदीस ज़ईफ़ है ये बताने के लिए मैंने नकल किया हूँ, ये हदीस के इसे इस्तदलाल करने के लिए नहीं, एहतजाज के तौर पर नहीं। लेकिन कुछ अहादीस पर रहमहुल्लाह व गफरल्लाहु लह आपने सुकूत इख्तियार किया है, और आपने सुकूत क्या इख्तियार कर दिया, जहमियों ने डट के उससे इस्तदलाल किया, अपने खाते में लेकर आया उसको और हवाला दिया इस किताब का। आप पढ़ करके देखिएगा इसका मुकदमा शेख अल्बानी का जो है रहमहुल्लाह। तो उस खुतूरत को सामने रखते हुए शेख अल्बानी ने कहा रहमहुल्लाह कि फ़इन्ना कसीरन मिनल अहादीस ज़ईफ़ा, मफ़हूम समझ गए ना मैंने जो बातें कही हैं, अब सुनिएगा आप। फ़इन्ना कसीरन मिनल अहादीस ज़ईफ़ा ला यतनब्बहु लिअथरिहा सय्यु फिल उम्मा इल्ला अफ़रादुन क़लीलून मिन अहलिल इल्म, अहादीस ज़ईफ़ा व मौज़ूआ के इंतशार से उम्मत मुस्लिमा को जो ज़ख पहुँची है, जो नुकसान पहुँचा है, उम्मत मुस्लिमा की शबी जो मुतासिर हुई है, इसको ला यतनब्बहु मुतनब्बा नहीं हो सके इल्ला अफ़रादुन क़लीलून मिन अहलिल इल्म, बहुत ही निहायत कलील तादाद उम्मत मुस्लिमा की उलमा की इससे मुतनब्बा हुई है। वक़द ज़करना फ़ी सिलसिलतिल अहादीस ज़ईफ़ा नमाज़ीज़ा कसीरतम मिनहा, हमने कई मिसालें दी हैं हमने सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा में। किसकी मिसालें? कि हदीस ज़ईफ़ के आम होने से उम्मत मुस्लिमा को जो नुकसान पहुंचा है उसकी मिसालें, अहादीस ज़ईफ़ा की मिसालें नहीं, वो तो वही ही किताब उसकी मिसालें। उसके बाद शेख अल्बानी फरमाती हैं वबैन्ना मबलगा ज़ररिहा, अहादीस ज़ईफ़ा से जो ज़रर पहुंचा है उम्मत को वो किस हद तक पहुंचा है हमने वो भी बयान कर दिया है। वगालिबुहा तअल्लुकु लहा बिल अकीदा व इन्नमा हिया फिल अहकाम वल अखलाक व नहविहा व मिम्मा ला शक फी अन्नमा काना मिन्हा मुतअल्लिकन फिल अकीदा कद यकूनु अशद्द ज़ररन मिन गैरिहा لأنها قد تفسد عقيدة بعض من لا علم عنده بالتوحيد ولوازمه أو يتخذه بعض أهل الأهواء سلاحا لمحاربة أهل التوحيد المثبتين لله تعالى كل صفة ثابتة في الكتاب أو السنة دون تمثيل أو تعطيل। कौन कौन सुने इबारत
इस इबारत को किस किस ने समा किया है? किसी ने नहीं सुना है? सुना ही नहीं? सुने हैं, बता सकते हैं क्या बात थी उसमें? ऐसे इम्तिहान लिया जाता है, कभी कभार कहा जाता है कि पढ़ो इबारत खानी देखने के लिए। जब वो पढ़ते हैं ना, उसके बाद पूछा जाता है ठीक है किताब बंद करो, अब बोलो क्या पढ़ा आपने, तो वो तवज्जा दे रहे थे इबारत खानी पर, कहीं एराब की गलती ना हो, माने पे जोर नहीं दिया। सुना आपने इबारत? सुना नहीं सुना आपने? क्या बात थी उसमें? शेख अल्बानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं उसमें कि हमने जो दसियों मिसालें इसमें दी हैं, बेशतर मिसालें अहकाम और अखलाक से मुताल्लिक हैं, इसका मकसद ही कुछ कम नहीं है। उसका फसाद और उसका मकसद उस वक्त बढ़ जाता है जब वो अहादीस अकीदे से मुताल्लिक हों, जिससे एक शख्स इस्लाम से ही निकल जाता है। अल्लाह सुबहान व तआला से मुताल्लिक वो गलत अकीदा रखता है जो अल्लाह को मतलूब नहीं है। गैबियात से मुताल्लिक वो वाहियात का शिकार हो जाता है। और फिर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का अल्लाह के बारे में जो अकीदा था, एक मुसलमान वो अकीदा रखने के बजाय जिससे मना करने के लिए आए उसे दीन समझ के उस अकीदे का हामिल हो जाता है, कितनी खुदूरत बढ़ जाती है। तो इस वजह से उन अहादीस पर जिस पर हाफिज ज़हबी ने सुकूत इख्तियार किया है, यहाँ एक की मिसाल नहीं है, कहीं की भी मिसाल हो उससे एक आदमी इस्तिक्लाल कर सकता है, अपने लिए उससे इस्तेमाल कर सकता है और फिर डंके की चोट पे उस किताब का हवाला दे सकता है और लोग समझेंगे कि हाफिज़ ज़हबी, उससे हाफिज़ ज़हबी की शख्सियत भी मुतासिर हो जाती है। तो ये खुतूरत की वजह से शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने उसके इख्तिसार करने की तरफ जो है मतलब बातें लिखी हैं, बहुत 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 मुफीद मुकदमा है माशाल्लाह। बहरहाल ये मैंने आपके सामने एक तमहीद के तौर पर ये बातें आपके सामने रखी हैं। चलिए इंशाल्लाह ये बात मैं आपको बताता हूँ कि अहादीस ज़ईफ़ा की वजह से कि आम होने के असबाब क्या हैं। मैंने बहुत ही इस्तिख़्सा करके इस बात की कोशिश की है कि उसमें से मुंतखब बातें आपके सामने रखूं। मैंने शुरू में भी कहा कि आपका जहन खोलना मकसूद है, एक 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 फ़िक्रा देना मकसूद है, क्योंकि हम असहाब इल्म हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम हर चीज़ आपको सुनाएं, हर चीज़ आपको पढ़ाएं, ये इसकी गुंजाइश नहीं है। हम आपको निकात दे दें, उसको आप राह हिदायत बनाएं, उसके मुताबिक खुत्ता बना करके पढ़ाई करें, तो बहुत मुफीद ये चीज़ें साबित हो सकती हैं। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की किताब, ख़ासकर सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा वल मौज़ूआ, दीगर किताबें भी पढ़ने से जो बातें हमारे सामने आईं, क्योंकि हम सब किताबों से नहीं ले रहे हैं, सिर्फ आप ही की शख्सियत को या आपकी तहरीरों के ज़रिए से बातें हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। अहादीस ज़ईफ़ा के आम होने के जो असबाब हैं, कुछ असबाब मैं आपके सामने रखता हूँ। इससे पहले आप लोगों से एक सवाल, आप कुछ बता सकते हैं कि क्या असबाब हो सकते हैं अहादीस ज़ईफ़ा के आम होने के? जी नहीं नहीं, सवाल समझे। अहादीस ज़ईफ़ा इतनी आम हो चुकी हैं, अहादीस मौज़ूआ इतनी आम हो चुकी हैं, खुतबा मुअल्लिफीन वगैरह वगैरह, मतलब सब आम, कि असबाब क्या हो सकते हैं? जी जी चलिए और हाँ बोली। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की किताबों में पढ़ने से कई एक बातें मालूम होती हैं, उसमें से आपने उसको बतौर सबब की नहीं बयान किया है, लेकिन उससे सबब नज़र आता है, बिल्कुल वाज़े अंदाज में समझ में आता है कि शेख सिर्फ लफ्ज़ सबब नहीं लिखा है शेख अल्बानी ने, ये भी एक सबब है करके, लेकिन उस इबारत का खुलासा यही है कि शेख अल्बानी रहमतुल्लाह उसको एक सबब समझते हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि कितना गहरा दिरासा है शेख अल्बानी का रहमतुल्लाह। एक सबब ये ही कि ये जो फ़िक़्हुल मुक़ारन है, आप फ़िक़्हुस सुना देखिए सैयद साबिक़ की रहमतुल्लाह, मसलन आप देखेंगे बिदायतुल मुज्तहिद मसलन, इन सब में क्या होता है, या इन किताबों में या इन जैसी किताबों में एक मसला लेते हैं और
مختلف آئمہ کے مواقف بیان کیے جاتے ہیں. امام احمد بن حنبل کا یہ موقف, شوافے کا یہ موقف, احناف کا یہ موقف, اور اس میں امام ابو حنیفہ کا یہ موقف, پھر ان کا یہ موقف, ان کا یہ موقف, ایک مسئلہ لے کر کے کئی علماء کے مواقف بیان کیے جاتے ہیں, سب کے دلائل بھی بیان کیے جاتے ہیں, اور پھر مسئلہ ختم ہو جاتا ہے, دوسرے مسئلے کو آتے ہیں. شیخ البانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ ایک سبب ہے احادیث ضعیفہ کے عام ہونے کا. کیسے؟ علمی دیانت داری کا تقاضا یہ ہے کہ آپ راجح بیان کریں, دراسہ کریں. ایک مسئلے میں چار موقف ہے, مثلا ان کی یہ دلیل ہے, ان کی یہ دلیل ہے, ان کی یہ دلیل ہے. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِي اخْتِلَافًا كَثِيرًا. شریعت میں تنوع ہو سکتا ہے, تنوع, تنوع کا مطلب کیا ہے؟ ایک نوع, ایک نوع, مختلف نوعیتیں. جیسے سجدے میں پڑھنے کی ایک سے زائد دعائیں ہیں, رکوع میں پڑھنے کی ایک سے زائد دعائیں ہیں, تو اسے تضاد نہیں کہیں گے نا. ایک طرف یہ حدیث آ رہی ہے, ایک طرف یہ حدیث آ رہی ہے, تو تنوع ہے. سب حدیثیں صحیح ہیں اور وہ متنوع دعائیں ہیں, کبھی آپ وہ پڑھیے, کبھی آپ وہ پڑھیے, ایک دم تضاد تضاد آئے کہ ایک حدیث آتی ہو اس میں کرنے کی بات آتی ہو اور دوسری حدیث آتی ہو اس میں نہ کرنے کی بات آتی ہو, دونوں صحیح ہو ہی نہیں سکتا ہے. یا تو اس میں آپ جمع کرنے کی کوشش کریں, جمع نہیں ہوتی تو ترتیب العدل آپ کے ذہن میں ہے, ناسخ و منسوخ کا بھی معاملہ آ سکتا ہے, ترجیحات کی بات آتی ہے, لیکن دونوں متضاد ہو ہی نہیں سکتا, دین کا حصہ نہیں ہے وہ, یہ بات واضح ہے نا. لیکن جو ہے ہم ایک مسئلے کو لیتے ہیں اور فقہ المقارن کے نام پر سبھی مواقف پیش کرتے ہیں اور پھر دوسرے مسئلے کو جاتے ہیں تو پہلے مسئلے میں ایک قاری کو حیران چھوڑ کر کے جاتے ہیں. اب وہ سوال کرتا ہے کہ اس میں راجح کیا ہے, عمل کرنا کس پہ ہے. یعنی ایک میں مسلمان ہوں, ایک سادہ مسلمان ہوں, بھلے ہی میں اپنے نام کے ساتھ حنفی لکھتا ہوں اور کچھ اور لکھتا ہوں, لیکن مجھے اقرب الی السنہ چاہیے. چونکہ ہم دراسہ نہیں کرتے مفصل, ہم یہ نہیں کہتے یا کہنے کی جرات نہیں کرتے یا کہنے کے لیے اتنا علم نہیں ہے کہ یہ ان کا یہ موقف ہے, ان کے موقف کے لیے جو جس دلیل سے استدلال کرتے ہیں وہ دلیل درست نہیں ہے, وہ دلیل صحیح نہیں ہے, یا دلیل صحیح ہے استدلال صحیح نہیں ہے, اور یہ دلیل صحیح ہے اور یہ حق ہے. آپ ایک لفظ لکھ دیں, اجتہادی خطا بھی ہو تو ایک اجر ملے گا انشاءاللہ, لیکن ایک حیران چھوڑ کر کے آپ جائیں, حدیث کا دراسہ نہ کریں, آپ یہ نہ کہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے اور ان کا یہ موقف درست نہیں ہے, جس کی وجہ سے پھر وہ عام ہوتی ہیں احادیث. پھر ایک شخص جو ہے مطلب ایک مسلک سے جڑا ہے تو اسی پر عمل کرتا ہے, وہ اس کے سامنے کبھی وہ چیز واضح نہیں ہوتی ہے. وہ یہ نقطہ واضح ہو آپ کو. شیخ البانی رحمہ اللہ کی میں آپ کو عبارت پڑھ کر کے سناتا ہوں, آپ اس عبارت کو پڑھ کر کے دیکھیں. کتاب کے لیے دیکھیں, شیخ البانی رحمہ اللہ بہت مفصل کلام کی ہیں, میں عبارت پڑھ کے سناتا ہوں, عبارت پہ غور کیجیے, پھر دو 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 سطروں میں انشاءاللہ میں اس کا مفہوم سنا دیتا ہوں. شیخ البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, یہ المجلد الثالث ہے, مقدمہ ہے, پہلا صفحہ ہے, کہتے ہیں وَإِنِّي أَحْمَدُ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى حَمْدًا كَثِيرًا طَيِّبَةً طَيِّبًا عَلَى نِعْمَةِ الْإِسْلَامِ أَوَّلًا وَعَلَى أَنْ هَدَانِي إِلَى السُّنَّةِ ثَانِيًا. سمجھ رہے ہیں الا سنتی کا کیا مطلب ہے؟ یعنی سب مسلمان ہی کہتے ہیں اپنے آپ کو, لیکن مجھے اللہ نے سلفی بھی بنایا, یہ مقصود, ورنہ سلفیت ہی اسلام ہے, لیکن سب اپنے آپ کو مسلمان بولتے ہیں نا, اس لیے کہا کہ اللہ نے مجھے مسلمان بنایا اور مجھے اللہ نے سلفی بنایا, یہ کہنا چاہ رہے ہیں. وعلی ان ہدانی الی السنت ثانیا ووفقنی بفضلہ الی نصرتہا وخدمتہا ثالثا. پھر اللہ تعالیٰ نے اس عظیم خدمت کے لیے مجھے چنا. وذلک بالدعوت الیہا والتفقہ فیہا بعد تمیز صحیحها من ضعیفها فإن هذا التمييز هو المنهج الذي ينبغي أن يقام عليه الفقه الإسلامي. اس تمیز کے ساتھ ہی حدیث صحیح حدیث ضعیف کے تمیز کے ساتھ ہی اسلامی فقہ قائم ہو سکتی ہے. یعنی آپ کہتے ہیں نا کہ یہ فقہی طور پر کوئی آپ سے دینی مسئلہ پوچھتا ہے, اب یہ کہیں گے کہ یہ مسئلہ ہے, اس کی یہ دلیل ہے, یہی صحیح ہے دلیل, اور اس بنیاد پر ہی یہ مسئلہ ہے,
इस मसले से मुतालिक जो दूसरी दलील आती है वो ज़ईफ़ है, वो दीन का हिस्सा नहीं बन सकती। तो राज मसला यही है। तो इस तमीज़ के साथ ही इस्लामी फ़िक्र आप पढ़ सकते हैं, पढ़ा सकते हैं। ये कहना चाह रहे हैं शेख अलबानी रहमतुल्लाह। ये सलफ़ी मदारिस की शान है अल्हम्दुलिल्लाह। वरना जो गैर सलफ़ी इदारे हैं उनमें दो में से एक खराबी होती है, या तो वो एक मसलक से जुड़े होंगे और उसी तनाजुर में पढ़ेंगे पढ़ाएंगे। अगर वो हदीस उनके मसलक से मुतालिक हो, कम अज़ कम आखिर में ये कहेंगे कि हमारे मसलक की दलील है, हमारे अहले इल्म ने इत्मीनान किया है। ये जुरत नहीं कर सकते कि जो है मैंने तहकीक की और यह हदीस ज़ईफ़ है, ये जुरत नहीं करेंगे। एक खराबी ये होगी। दूसरी खराबी ये हो सकती है कि चलो सब ठीक है, फिर आप राजे क्या है? आप अक़रब इला सुन्नत करीब नहीं कर रहे किसी को, आप सुन्नत के करीब किसी को लेके नहीं जा रहे हैं। ये एक खयानत है, इल्मी खयानत है। ये सलफ़ी मदारिस में ऐसे नहीं, चेहरों को और नामों को कभी देखा नहीं जाता है। अक़रब इला सुन्नत कौन है उसकी बात ली जाती है। सुभान अल्लाह अज़ीम, ये मीज़ा है सलफ़ी मदारिस का। तो शेख अल्बानी कहते हैं रहमतुल्लाह, हुवा अल-मनहज अल्लज़ी यनबगी अन युक़ाम अलैहि अल-फ़िक्हु अल-इस्लामी बल हुवा अल-अक़ीदतु अल-इस्लामिया व इल्ला اختلط الباطل بالحق, वरना क्या होगा? اختلط الباطل بالحق, हक और बातिल में मतलब मुख्तलत हो जाएगा मसला। ये एक एक मुसलमान साफ शफाफ दीन ले नहीं सकता है। आप तहकीक करके ऐसी बात पेश करो कि वो नबी से बराह रास्त दीन ले रहा है, नबी से मुतजाद बात ले सकता है, वो नबी से लेते हुए तरद्दुद हो सकता है? कितना साफ मामला। आप उस दर्जे की तहकीक कीजिए, आप सलाहियतें लगाइए आप और बोलिए कि यही मसला है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, यही बात है जो अल्लाह के रसूल ने कही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रसूलुल्लाह के दीन का हिस्सा नहीं है, दो टोक आप गए आप, तो जिसकी वजह से आप जो अच्छी रहनुमाई कर सकते हैं, अच्छी क़ियादत कर सकते हैं। शेख अल्बानी ने कहा रहमतुल्लाह, व इल्ला इख्तलतल बातिल बिल हक वल खता बिस सवाब व तअद्ददतिल अक़वाल वल आरा हत्ता यहतार फीहा कसीर मिन अल उलमा। बड़ी तादाद में अहले इल्म हैरान हैं, सही सही मौकिफ इख्तियार नहीं कर पा रहे हैं। ये है कि नहीं बताइए, ये है कि नहीं बताइए? अल्लाह अकबर जी। वला यजीदूना इला मारिफतिर राजिह मिनहा सबीलन, एक राज है क्या है उसकी मारिफत नहीं हो पा रही है। फयदरूनहा मुअल्लकतन, फिर वो मुअल्लक छोड़ देते हैं, नहीं मालूम कि भाई सही मौकिफ किया है। अल्लाह मुस्तान। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने और भी मुफसल लिखा है, आप ज़रूर पढ़िएगा। जज़ाकुल्लाहु खैरा रहमतुल्लाह अस्कनहुल्लाहु अल-फिरदौस। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इख्तिताम किया अपनी बात का ये कहते हुए कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने तो ये बात कही है, कुल हादिही सबीली अदउ इलल्लाहि अला बसीरा अना व मन तबअनी, जबकि हम ऐसा मनहज इख्तियार किए हुए हैं कि खुद भी परेशान हैं और उम्मत मुस्लिमा को भी हैरानी में छोड़ रखे हैं। कितनी गलत बात है। इल्म होना चाहिए, वसी इल्म होना चाहिए, इल्मी जुरत होनी चाहिए और उसे ढंग से अखलाक से पेश करने का हुनर भी होना चाहिए। तो फिर ऐसी सूरत में हम मुकल्लफ हैं सही बात लेने के, सही बात पेश करने के। कोई कबूल करता है बहुत अच्छी बात है, नहीं कबूल करता है हम बरी हो जाते हैं बिज़्निल्लाह ताला। चलिए, ये एक सबब, यानी फ़िक्र मकारन के नाम पर राज कौल नहीं पेश करना, अदिल्ला की तहकीक नहीं करना, कौन सा मौक़िफ़ अक़रब इला सुन्ना है उसकी वजाहत नहीं करना, ये एक बहुत बड़ा सबब है शेख अल्बानी रहमतुल्लाह के यहाँ के जो है ये अहादीस ज़ईफ़ा के आम होने का। एक दूसरा सबब है, आप जानते हैं क्या है? अल्लाह जज़ाए खैर दे शेख अल्बानी को रहमतुल्लाह। मैंने अल्लाह की तौफीक से शेख अल्बानी रहमतुल्लाह को जब से कुलियतुल हदीस में मैंने पढ़ा है, कुलियतुल हदीस एक अजीम सबब है शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की किताबों को पढ़ने का मेरे लिए, तब से मैं गाहे बगाहे पढ़ते आता हूँ और ज़रूरत पर कभी इधर उधर से पढ़ते रहता हूँ। लेकिन इस नुक्ते नज़र से जिस मतलब जब से ये फ़िक्रा आया कि इस पर प्रोग्राम करना है मुझे, बहुत पहले से ये बातें थी मेरे अंदर, जब फ़िक्रा मजबूत हुआ कि इस पर प्रोग्राम करना है, तकरीबन एक साल होने जा रहा है, तो उस वक्त ज़रूरतन कभी पढ़ता था यहाँ से वहाँ से जो है मतलब कहीं दिमाग जो है दिलो दिमाग में मवाद इकट्ठा करता रहूँ। यकीन मानिए जज्बात अजीब से होते जा रहे थे मेरे। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह यानी इमाम अहले सुन्नत है हक्कन, यानी इसमें मतलब दूसरी राय आ ही नहीं सकती है।
अल्लाह सुबहानहू व तआला ने आपको आलमी सतह का यानी इमाम बनाया है आपको इस दौर का बिला निज़ा। यानी शेख अल्बानी रहमतुल्लाह के सिलसिले में कोई बैर रखता है, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह के एहतराम में आपके सिलसिले में आपकी सिलसिले में किसी तरह की ऊंच नीच रखता है, यकीनन उसकी सलफियत पर उंगली उठाना चाहिए, यकीनन उठाना चाहिए। हो ही नहीं सकता कि एक शख्स साफ शफाफ सलफी हो और शेख अल्बानी से बैर रखता, हो ही नहीं सकता है। अहले बिदात की पहचान है। शेख अल्बानी के बारे में गुफ्तगू करना, आप पर कलाम करना, आपके सिलसिले में वाहियात बकना, ये समझ लीजिए कि वो अहले बिदात में से, वो कितना ही अपने आप को सलफ़ी कहे, वो किसकी कदर भी रफ़ोल यदैन कर ले, आप समझ लीजिए वो अहले बिदात में से हैं। ये इमाम अहले सुन्ना इस दौर के हैं बिला निज़ा मुत्तफ़क़ा तौर पर। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की इबारतों से एक दूसरा सबब यह मालूम होता है, एक आलिम दीन, एक मुहद्दिस, गौर कीजिए सबब पर गौर कीजिए, एक मुहद्दिस तहकीक करके हदीस पर जो हुक्म लगाते हैं कि यह हदीस सही है या ज़ईफ़ है, तो उस हदीस पर हुक्म लगाने के सिलसिले में उस मुहद्दिस का मुतसाहिल होना, ये भी एक सबब है। बता दोगे आपको, यानी वो हदीस ज़ईफ़ होगी लेकिन आपने तसाहुल से काम लिया और गहराई में नहीं गए, वसात इल्म की कमी या इल्मी उसूलों की जानकारी की कमी, जिसकी वजह से इस एक हदीस पर जो हुक्म लगाना चाहिए था वो हुक्म नहीं लगा पाए आप, जिसकी वजह से वो हदीस आम हो गई। मसलन एक हदीस मौजू है, आपने बस कहा कि यह हदीस ज़ईफ है, इसनादुहु ज़ईफ़ुन, और किसी ने उसके लिए एक सबील बना ली कि जो है फ़ज़ाइल के बाब में हदीस ज़ईफ़ काम कर सकती हैं और उसे लेके इस्तेमाल करने लगे, वो भी ख़तरनाक ही है, वो भी गलत है। लेकिन आप एक हदीस को उसका जो दर्जा देना चाहिए, जिस ढंग का दिरासा करना चाहिए, जो गहरी गुफ्तगू होनी चाहिए थी, जो वसात इल्म होना चाहिए था एक हदीस का दिरासा करने का, वो नहीं होना भी हदीस ज़ईफ़ का आम होने का सबब है। ये नुक्ता वाज़ेह हुआ आपको, अच्छी तरह नुक्ता वाज़ेह हुआ, ये कई जगहों पर हैं, मैं आपको सिर्फ उसूल दे रहा हूँ, आपको उसके लिए एक मिसाल समझा देता हूँ मैं आपको। देखो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने, तो पानी दीजिए शुएब, देखिए अल मुजल्लदुर राबिया, एक बात मैं आपको बताता हूँ, आप लोग हैरान हो जाएंगे। शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह ज़िंदगी लगा दी इस काम के लिए, अहादीस की तकरीज वगैरह में, और आगाज़ से लेकर इंतहा तक एक शख्सियत की अगर आप पढ़ेंगे तो आपको एहसास होता जाएगा कि जो है मतलब मरहला ब मरहला ब मरहला इंसान कितना मजबूत होते जाता है, कितनी क़ुव्वत आती है कि नहीं, बताइए। एक तालिबे इल्म अव्वल में है, फजीलत से आखिर में क्या मुस्तवा रहेगा उसका, समझे आप इस बात को। बिस्मिल्लाह, समझे आप, बिल्कुल वैसे ही ये जो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की जो सिलसिला अहादीस ज़ईफ़ा की जो आखिरी जिल्द है, 14वीं जिल्द, ये आपकी ज़िंदगी के आखिरी दिनों का अमल है, ये आपकी ज़िंदगी के आखिरी दिनों का अमल है। इसके मुकदमे में मुकदमतुन जो नाशिर का जो मुकदमा है, नाशिर ने ये लिखा है कि शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की ज़िंदगी का ये आखिरी अमल है, आखिरी दिनों का काम है। शेख अल्बानी जैसा इंसान, शेख अल्बानी जैसे मुहद्दिस, उनकी ज़िंदगी के आखिरी दिनों का अमल कितना तजर्बा है उसमें, कितनी गहराई आई होगी उसमें, कितनी वसात आई होगी आपके इल्म में, कितना मतलब मुफस्सल दिरासा करने की सलाहियतें पैदा हो गई होंगी आपके अंदर, मतलब वो उस दौर की आप की इबारतें पढ़ेंगे तो लगेगा कि ये आलमी सतह के अजीम मुहद्दिस को पढ़ रहे हैं आप, आलमी सतह के अजीम मुहद्दिस को पढ़ रहे हैं आप। क्यों? आपके 60 साल तजर्बे का हासिल है ये, नुक्ता वाज़ेह हुआ आपको। इसके लिए मुकदमे में मुस्तकिल तौर पर कई सफहात के नंबरात दे दिए हैं, पढ़ के देखो उनको बोलकर, इस शेख अल्बानी का इल्म पर मुस्तवा देखो इन दिनों में कैसा रहा है, कई सफहात के नंबरात दे दिए उन्होंने, तकरीबन आधा सफ़ा उसी से भरा पड़ा है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह
एक हदीस आती है, उस हदीस से मुतालिक आपने तफसील गुफ्तगु की और उसमें इमाम बैहकी रहमतुल्लाह, मैंने फेसबुक पर भी लिखा है वो, कि नकदुर रिजाल में, रिजाल के नकद करने में इमाम बैहकी का दर्जा क्या है शेख अल्बानी की ज़ुबानी। मैंने फेसबुक पर लिखा है उसको कि शेख अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं कि इमाम बैहकी मुतसाहिल हैं, हदीस को उसका असल दर्जा देते नहीं कहते हैं। यानी आप किसी भी हदीस को, शेख अल्बानी कहते हैं कि मैंने जितनी भी हदीसों को मौजू लिखा है उसमें इमाम बैहकी का भी कोई, इमाम बैहकी का भी कोई कलाम है उसे भी मैंने नकल किया है। कहा कि मैंने पूरा तत्व किया एक से ज़ायद मरतबा, एक भी हदीस ऐसी नहीं है जिसमें इमाम बैहकी ने कहा है कि हदीसुल मौजू, कहते कभी ऐसे नहीं कहते, वो हदीसुल मुनकर कह देते हैं बस। किसी रावी से मुतालिक भले ही इमाम बुखारी जैसे आलिम दीन किसी रावी से मुतालिक मुतलकन तर्क करने की बात करते हैं, इमाम बैहकी रहमतुल्लाह वहां भी उस रावी को कज़्ज़ाब कहने के लिए तैयार नहीं होते। मुतसाइल हैं हकीकी दर्जा देने के लिए किसी रावी को या किसी सनद को। ये इमाम, ये शेख अल्बानी ने कहा रहमतुल्लाह। एक हदीस आती है जिसका बहुत तफसीली दिरासा किया है, लेकिन मैं अपनी बात समझा रहा हूं बस। हदीस को उसका असल दर्जा नहीं देना भी हदीस ज़ईफ़ का आम होने का एक सबब है। कान में अजान देते हैं, इकामत कहते हैं, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि वो हदीस मौजू है, इब्न तैमिया ने उसे ज़ईफ़ कहा रहमतुल्लाह, शेख अल्बानी ने मुआखज़ा किया कि उसे मौजू कहना चाहिए, ज़ईफ़ कहना आपने, हक हक नहीं दिया उसका, उसको मौजू कहना चाहिए। और कहा कि इस वजह से कई अहले इल्म मुतासिर हो जाते हैं बल्कि धोखा खा जाते हैं, उसके लिए उन्होंने अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी का नाम लिया रहमतुल्लाह, कि आपने भी उससे इस्तदलाल किया और उसको जो है बस ज़ईफ़ कहा उसको, क्यों उन पर एतबार करते हुए, उनके ज़ईफ़ कहने का एतबार करते हुए, मौजू कहना चाहिए था उसको, लेकिन उतनी तहकीक नहीं की जिसकी वजह से जो है किसी आलिम के कहने पर उस हुक्म में उनकी तकलीद कर ली और तसाहुल से काम लिया। तो किसी रिवायत को, किसी रावी को, रावी पर हुक्म लगाने से मुतालिक तसाहुल भी हदीस ज़ईफ़ के आम होने का एक सबब। ये कई जगहों पर लिखी शेख अल्बानी, मैं बस आपको फिक्रा समझा रहा हूँ। शेख अल्बानी की इबारत सुनिए, ये सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा वल मौज़ूआ जिल्द नंबर 14, इसके तीन हिस्से हैं, दूसरा हिस्सा है सफ़ा नंबर है 768। शेख अल्बानी कहते हैं रहमतुल्लाह, लफ्ज़ लफ्ज़ पर गौर कीजिए, وَإِنَّ مِنَ الْآثَارِ السَّيِّئَةِ, देख रहे हैं आप हदीस की पूरी तखरीज करने के बाद लिख रहे हैं, وَإِنَّ مِنَ الْآثَارِ السَّيِّئَةِ لِلتَّسَاهُلِ الْمَذْكُورِ وَعَدْمِ إِعْطَاءِ الْحَدِيثِ وَعَدْمِ إِعْطَاءِ الْحَدِيثِ أَوْ رَاوِيهِمْ حَقَّهُ مِنَ النَّقْدِ الصَّحِيحِ, किसी सनद पर, किसी रावी पर जो सही नकद नहीं करते, उसका जो हक है वो हक नहीं देते, उसका क्या दर्जा है वो दर्जा बताया जाए। अब वो दर्जा नहीं बताएंगे, अब जानते हैं आप इसका कितना फ़र्क पड़ता है यहाँ पर। अच्छा, यह नहीं किताब, क्योंकि हमारी ज़रूरत की किताब नहीं थी, वो अचानक याद आ गई। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इरवाउल गलील में रावी पर जो हुक्म लगाते हैं, इब्न हजर रहमतुल्लाह तकरीबुत तहदीब में, तहदीबुत तहदीब की बात नहीं कर रहा हूँ, तकरीबुत तहदीब में रावी पर जो हुक्म लगाते हैं शेख अल्बानी रहमतुल्लाह, कभी कभार रावी पर जो हुक्म लगाते हैं दोनों का मुआजना किया गया है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं कि मैंने एक हदीस को ज़ईफ़ कह दिया था और उसे ज़ईफ़ा में रखा था मैं उसको, अब मज़ीद तहकीक के बाद मैं उस रिवायत को ज़ईफ़ा से निकाल के अब मैं सहीहा में दाखिल कर रहा हूँ। क्यों? मैं इब्न हजर के कौल से धोखे में आ गया था। इब्न हजर मसलन अबू तलहा अल असदी हैं, कहा कि इब्न हजर ने उनको सिर्फ मकबूल लिख दिया था। मकबूल का क्या मतलब होता है इब्न हजर के पास? लयीनुल हदीस। मकबूल का क्या मतलब होता है? यानी लयीनुल हदीस है वो, इल्ला इदा तूबिया, कोई सिका रावी उसकी मुताबात करते हैं उस रावी की तो वो मकबूल हैं, नहीं मुताबात करता है कोई सिका रावी तो फिर वो लयीनुल हदीस है, लेकिन हुक्म क्या लगा जाता है? मकबूल। तो बस मैं उससे मुतासिर होकर के, उसको सामने रख करके मैं धोखा खा गया मैं, और उस हदीस को मैंने ज़ईफ़ कहा मैंने।
जब मैंने इमाम ज़ाहबी को पढ़ा तो इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह ने उस रावी को सदूक कहा है, और फिर इब्न हिब्बान ने उसे अस्सिकात में दाखिल किया है। तो इब्न हजर रहमतुल्लाह ने मतलब वहाँ पर बशर है, इतना अजीम कारनामा अंजाम दिया है, आप जुज़वी तौर पर कहीं चूक होती है, लेकिन उस रावी से मुतालिक आपने मकबूल कहा, जिसकी वजह से उस हदीस को ज़ईफ़ा में लाना पड़ा। गोया कि एक हमारे जहन में बात आएगी कि ये दीन का हिस्सा नहीं है, यानी एक सही दर्जा एक इस्नाद को एक रावी पर आप नहीं देंगे सेहत ज़ोफ़ किसी भी एतबार से, तो फिर उससे मुतालिक भी हदीस ज़ईफ़ आम हो सकती है। नुक्ता वाज़ेह आपको अच्छी तरह से जी, अल्लाह जज़ाए खैर दे। शेख अल्बानी कहते हैं अन्नहु कद ला यतयस्सरु लिबाद अलबाहिथीन अलवुकूफ अला इस्नाद अलहदीस الذي تساهل بعض المتقدمين في نقده فضعفهم। यानी फिर क्या होता है कि एक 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 सनद पर मुतकद्दमीन में से किसी ने कुछ लिख दिया है कि वो इस्नाद ज़ईफ़ है, या वो रावी पर कुछ काम कलाम कर दिए, और आपने तहकीक नहीं की, जस्तजू नहीं की, असल की तरफ मुराजा नहीं किया, आपने जरो तादील के उसूल भी नहीं पढ़े और उससे मुतालिक किताबों की तरफ नहीं गए। रिजाल से मुतालिक जो किताबें लिखी गई हैं वो पढ़ा नहीं आपने, दीगर अहले इल्म के अक़वाल से आप मारिफत नहीं हासिल की, जानकारी नहीं है आपको, तो फिर नतीजे में क्या करेंगे आप? आपके पास किताब ही नहीं तो आप क्या करेंगे? आपने यही कहेंगे कि जो इब्न हजर ने लिखा है वही लिखा है, जो फलाँ ने लिखा है वही बात होगी। तो ये जो है शेख अल्बानी कहते हैं कि मैं किसी की तकलीद नहीं करता हूँ, मैं बात सिर्फ मसलक की नहीं है, किसी रावी पर हुक्म लगाने से मुतालिक भी मैं तकलीद नहीं करता हूँ, मैं उसूल और ज़ाबिते की रोशनी में देखता हूँ, और फिर ये कहता हूँ कि हाँ फला और फला ने कहा है ना, उनकी तौसीख की है ना इल्मी उसूलों की रोशनी में, वो सही इसलिए मैं मानता हूँ, उन्होंने तज़ीफ़ की है या उन्होंने उस रावी को ये हुक्म लगाया है और हकीकत में यही हुक्म है इसलिए मैं मानता हूँ, तकलीद करते हुए नहीं। तो ये चीज़ शेख अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं कि एक हदीस का या एक रावी से मुतालिक या इस सनद से मुतालिक उसका सही दर्जा नहीं देना भी हदीस ज़ईफ़ के आम होने का एक सबब है। किस कदर गहरा दिरासा है देखिए शेख अल्बानी का रहमतुल्लाह। एक और सबब शेख अल्बानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, ये भी बड़ी अहम चीज़ है, वो ये है कि हर फन के माहिरीन होते हैं। मिसाल के तौर पर एक शख्स कुरान मजीद में जो किरात आती ना, आयतों की किरातें, उसमें एक शख्स को शुद्बुद भी नहीं मालूम है, तफसीर में आती है तो पढ़ लेता होगा, वो फन के तौर पर नहीं पढ़ा है उसको, और उस पर उसको पकड़ नहीं है। अगर वो उसमें एक रिसाला लिखना चाहता है, तफसीली गुफ्तगू करना चाहता है, मकाला लिखना चाहता है, क्या हाल होगा? यकीनन तजाद आएगा, और खुसूसन जब उसके पास उस तर्ज की किताबें नहीं हैं तो फिर क्या होगा? यानी एक एक, एक तारीकी रहेगी उसकी पूरी रिसाले के अंदर। वैसे ही किरात से मुतालिक जो माहिरीन होते हैं, जो मुकम्मल पकड़ रखते हैं, उनके पास अगर आधा घंटा भी आप बैठते हैं तो बहुत मुस्तफिद हो जाएंगे आप, बहुत कुछ दे पाएंगे आपको जो आप एक साल में भी नहीं पढ़ पाएंगे। ये मारूफ बात है। मैं क्यों ये तमहीद बांधा, मैं ये बताने के लिए कि एक तीसरा सबब ये भी है हदीस ज़ईफ़ के आम होने का, मुहद्दिसीन की खिदमात, मुहद्दिसीन के जुहूद से इस्तिग़ना, मुहद्दिसीन के जुहूद से इस्तिग़ना। यानी मिसाल के तौर पर रुवात से मुतालिक इमाम बुखारी ने कलाम किया है, यहया इब्न मईन ने कलाम किया है, इमाम अहमद बिन हम्बल ने कलाम किया है, इमाम नसाई, इमाम दारुक़ुतनी ने कलाम किया है, इमाम ज़ाहबी इब्न हजर ने कलाम किया है, कोई इन सब से बेनियाजी बरतता है तो समझ रहे हैं आप कितनी खुतूरत है इसमें। वो उस मैदान के लोग हैं, उन्होंने ज़िंदगी खपाई है उसमें। अगर उससे हटकर के अगर आप काम करेंगे, नहीं हमारा ज़ौक ऐसा कहता है, मेरा विज़्द ऐसा कहता है, मेरा तजर्बे में ये बात आई है, तो फिर क्या होगा? शेख अल्बानी रहमतुल्लाह जज़ाहुल्लाहु खैरा, आपने एक जगह पर तो बहुत नकद किया है, आपने बहुत नकद किया है कि इसी में मुख्तसर उलू, इसी के मुकदमे में पढ़ के देखे, बड़ा दिलचस्प है, कि जाहिद अल कौसरी, शेख जाहिद अल कौसरी,
मालूम है ना आपको शेख जाहिद अल कौसरी नसरुल्लाह सलामा अलैहि मा यस्तहिक मिन अल्लाह, खालिस जहमी, खालिस जहमी, इमामुल जहमिया फी असरिही, शेख जाहिद अल कौसरी, उन्होंने एक हदीस के ज़ईफ़ होने से मुतालिक कलाम किया बिल्कुल इल्मी उसूलों से हट करके। अब पढ़ के देखिएगा आप, मैं उसको नशानदही किया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं, अगर आपके मिजाज के मुताबिक, आपके ख्यालात के मुताबिक, या आप जो चाहते हैं, या तजर्बे में आपको वो चीज़ अच्छी लगी, वही हदीस अगर आपको चाहिए, तो फिर मुहद्दिसीन की खिदमत को एक तरफ रख दो। ज़रूरत क्या ज़रूरत है उनकी, ज़रूरत क्या है उसकी, ज़रूरत आदिल की इतनी किताबें क्यों, तखरीज पर लिखी गई इतनी किताबें क्यों, रुवात पर लिखी गई रिजाल पर इतनी किताबें क्यों, सब सब मतलब अबस हैं, बेकार हैं। अगर आपको उन सब से परे होकर के काम निकालना है, उन सब से लापरवाही बरत करके अगर आपको हदीस लेना है, तो फिर इनकी खिदमत क्यों। बात वाजी हुई आपको। इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह ने हिबतुल्लाह इब्न कासिम अबुल हसन इब्न असाकिर रहमतुल्लाह, इब्न असाकिर मारूफ जानते ना, साहेब तारीख़ दिमिश्क, इब्न असाकिर नाम क्यों पढ़ा, इमाम ज़ाहबी ने कहा कि जो है मुझे अब तक नहीं मालूम क्यों नाम पढ़ा इनको इब्न असाकिर। इब्न असाकिर और उनके फर्जंद दोनों का तर्जमा हयात लिखा है इमाम ज़ाहबी ने सियर आलमी नबला में, और दोनों के तर्जमा हयात में बात लिखी है। हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने भी अलबिदाया व निहाया में एक जगह पर जहाँ कुत्ताब वही कातिबी ने वही उनका बहुत मुफसल तस्करा किया है, जिसे मैंने तफसीर में बयान किया था सूरह अल-अलक़ के आगाज़ में। इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने इब्न असाकिर पर नक़द किया है कि इतने इतने बड़े आलिम दीन, हाफिज हदीस, इतना वसी इल्म रखने वाले, इस क़दर मौजू रिवायतों को अपनी तारीख दिमिश में जगह दिए हैं, ना ये कि सिर्फ जगह दिए हैं, उस पर नक़द भी नहीं करते हैं, ऐसा लिखा इब्न कसीर ने रहमतुल्लाह। बिल्कुल इससे मिलती जुलती बात इमाम ज़ाहबी ने सिर आलमी नबला में लिखा, और एक रिवायत को नकल करके इब्न असाकिर आगे बढ़ गए, उसमें सिलसिलतुल मजाहिल बल्कि सिलसिलतुल कज़्ज़ाबीन, बिल्कुल कज़्ज़ाबीन है उस सनद के अंदर। तो अबू अब्दुल्ला ज़ाहबी रहमतुल्लाह ने नक़द करते हुए लिखा कि इतनी सारी किताबें जो हमारी 400 साल की तारीख में, उनसे पहले कह रहे हैं इमाम ज़ाहबी, यानी हमारी 400-500 साल की तारीख में रिजाल पर इतनी किताबें लिखी गई हैं, आप कोई भी सनद उठा लो, उस हर रावी से मुतालिक मालूमात मिल जाएंगे आपको जरहन व तादीलन, सब अबस हैं। क्या आपके सामने नहीं थी क्या, रिवायत नकल करके आगे बढ़ जा रहे हैं, उन सारी किताबों से मुस्तफ़ीद होकर के हुक्म लगाना चाहिए था ना उस पर, ऐसे कहा इमाम ज़ाहबी ने उनको रहमतुल्लाह। नुक्ता वाज़ेह हो आपको, ये बहुत अहम चीज़, ये बहुत अहम चीज़ ही। तो बहरहाल मुहद्दिसीन की खिदमत से यानी मुस्तगनी होना ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है, इसीलिए शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा की जिल्द नंबर 1 उसमें एक हदीस की तखरीज करते हुए लिखा आपने, देखिए एक हदीस आती है कि मन आराफा नफ्सहु फ़कद आराफा रब्बहु, मन आराफा नफ्सहु फ़कद आराफा रब्बहु, वो सब हम तफसील नहीं बता सकते। हदीस पर आपने हुक्म लगाया ला असला लहू, हदीस मौजू बोलते ना, वो कई नामों से जानी जाती है वो चीज़, ला असला लहू हदीस के मौजू होने की तरफ इशारा है, हदीसुन बातिल हदीस के मौजू होने की तरफ इशारा है। आखिर में शेख अल्बानी ने लिखा रहमतुल्लाह के मुहद्दिसीन इल्मी उसूलों की बुनियाद पर इस हदीस को मौजू कहा है, एक किसी भी हदीस की किताब में रिवायत नहीं है, लेकिन फिर भी बास फुकहा ने इस हदीस को रख करके सफहात पे सफहात शरहें लिखी हैं। ये हदीस नबी की हदीस ही नहीं है, ये नबी की बात ही नहीं है। मुहद्दिसीन मुस्तलहुल हदीस और जो है उलूमुल हदीस को सामने रख करके इस पर हुक्म लगाया है, इससे पहलू तही बरत कर, इससे सरफे नज़र करके
बाज़ लोगों ने तो इस पर सफ़ात के सफ़ात जो है सियाह कर दी, शरह लिख के। अरे बुनियादी सही नहीं, क्या इमारत बनाओगे ऊपर? उसके बाद शेख अल्बानी ने लिखा रहमहुल्लाह, वज़ालिका वज़ालिका मिम्मा यदुल्लु अला अन्न हाउलाइल फुकहा लम युहाविलू मअल असफ़ अश्शदीद अल इस्तिफ़ादत मिन जुहूदिल मुहद्दिसीन फी खिदमत सुन्ना व तनकियतिहा मिम्मा उदखिला फीहा वलिज़ालिका कसूरत अहादीस ज़ईफ़ा वल मौज़ूआ फी कुतुबिहिम वल्लाहुल मुस्तआन। यानी इन लोगों ने मुहद्दिसीन की खिदमत से फ़ायदा ही नहीं उठाया, इसी वजह से इनकी किताबों में ज़ईफ़ और मौज़ू रिवायतों की भरमार है। मुहद्दिसीन की खिदमत से फ़ायदा उठाए होते अपनी किताबों में ज़ईफ़ और मौज़ू रिवायतों की जगह नहीं देते। मसलन हमारे पड़ोसी मुल्क हाफिज़ इमरान अयूब लाहौरी को देखो आप, हाफिज़हुल्लाह, फ़िक़्हुल हदीस उनकी किताब को देखो आप, आपने किसी भी मसले में एक मुसलमान को हैरान नहीं छोड़ा आपने। आप एक सतर में उसके राजे मसला क्या है बताते हैं और हदीस सही की बुनियाद पर हुक्म लगा करके बताते हैं, यह हदीस ज़ईफ़ है इसमें ये इल्लत है, यह हदीस सही है इस बुनियाद पर यह मसला है, और फिर सामने कितनी भी बड़ी टीम है, कितने भी बड़े लोग हैं, कितने भी बड़े नाम हैं, लापरवाह। ये हदीस दलील की, ये सही दलील है, इस्तदलाल सही है और इस बुनियाद पर ये मसला राज है, किस्सा ख़त्म। एक मौक़िफ़ दे देते हैं आपको, कितनी बड़ी बात है माशाल्लाह। यही मसलक है हमारा, वही मुहद्दिसीन का मसलक है। आप मुहद्दिसीन से इस्तिफादा नहीं करेंगे तो आप उम्मत को हैरान छोड़ देंगे आप। इसी वजह से वली ज़ालिक कसूरत अहादीस ज़ईफ़ा वल मौज़ूआत फ़ी कुतुबिहिम अल्लाहुल मुस्तआन। नुक्ता वाज़ेह हूँ आपको, भले ही बात एक है लेकिन ये बात फैला के लिखा है शेख अल्बानी ने रहमहुल्लाह। आखिरी सबब एक वो ये है, शेख अल्बानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं जगह जगह पर, एक दो जगह नहीं बहुत सारे मकामात पर, उसका एहसान नहीं कर सकता था मैं, कि हदीस की तखरीज का ये माना लेना कि हदीस वहाँ है वहाँ है वहाँ है, सारी किताबों के हवाले देना और फिर उसका दर्जा नहीं बयान करना, कहा कि ये भी बहुत बड़ा सबब है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इतना लिखा इस बात को, इतना लिखा, मुझे पता नहीं, मेरे इल्म में नहीं है कि वो सिर्फ उस नुक्ते को किसी ने जमा किया हूँ। अगर आप जमा कर दें तो इससे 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 बड़ी जख्म, इससे इससे जख्म किताब बन जाएगी, दो जिल्द दो तीन जिल्दें निकल जाएंगी उसकी। इतना लिखा है इस नुक्ते को शेख अल्बानी ने रहमतुल्लाह, हकीकत बता रहा हूँ, कि हदीस बयान करते हैं। जैसे कोई कहता कि हदीस सुनना बिदाऊद में है, तिरमिज़ी में है और इसका एक ज़ायद लफ्ज़ है जो सुनन बैहकी में है, यहाँ है वहाँ है, और बोल देने के बाद आगे निकल गया, हदीस सही है कि नहीं है, दर्जा दर्जा क्या है उसका, दर्जा नहीं बयान करना। फ़िक़्हुस सुन्ना जिस पर तालीक़ात हैं शेख अल्बानी की, शेख अल्बानी ने कहा रहमहुल्लाह सबसे जो बुरी बात है इस किताब की है कि दर्जा नहीं बयान करते हैं, कहा। हालांकि ये भी लिखा उन्होंने कि ये एक से ज़ायद मौक़िफ़ बयान करते हैं एक ही मसले में लेकिन राजे नहीं बयान करते, सैयद साबिक़ रहमहुल्लाह मिस्री। और दूसरी बात ये बताई कि वो जो है मतलब दर्जा नहीं बयान करते हदीस का, अरे भाई कहाँ कि सबसे ज़्यादा इसमें जो आगे हैं वो इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह। भले ही इश्तिहादी तौर पर कहीं चूक हो सकती है लेकिन आप हुक्म ज़रूर बयान करते हैं, उसकी इल्लत बताते हैं आप, ये हदीस ज़ईफ़ है, हमने नकल किया है इस्तदलाल के तौर पर नहीं, इसकी इल्लत बताने के लिए, इसका सबब ज़ौफ़ वाज़े करने के लिए, ये बहुत अहम चीज़ है। इसीलिए अहले इल्म ने कहा अहादीस ज़ईफ़ा को किताब में हो, तहरीर में हो, तकरीर में हो, सिर्फ ज़ौफ़ बतलाने के लिए ही बयान कर सकते हैं, यूं ही बयान करके छोड़ देना ख़यानत है, बदतरीन ख़यानत है, जानबूझ के करता है फ़लियतबव्वअ मक़ादहु मिनन नार नसरुल्लाह सलामा, नहीं जान के भी अनजाने में भी करता है, वो भी खतूरत है, वो भी ख़तरनाक ही है। हम अनजाने में किसी के ताल्लुक से कोई भी बात कह दे सकते हैं क्या, तो फिर नबी के बारे में, तो ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है नसरुल्लाह सलामा। चलिए इसके बुरे असरात से मुतालिक, वक्त कितना है, चलिए कुछ बातें बता देता हूँ इंशाल्लाह। इसके जो मुज़िर असरात हैं उम्मत मुस्लिमा पर इंशाल्लाह एक 15 मिनट में बता देता हूँ सारी बातें बेदिनलाही ताला। नंबर एक ये है कि अहादीस ज़ईफ़ा के मुज़िर असरात में से एक बहुत मुज़िर असर अहादीस सहीहा पर लोगों ने अमल करना छोड़ दिया। अहादीस सहीहा के मुकाबले में अहादीस ज़ईफ़ा ज़्यादा हैं,
आज भी किसी ने कुछ लिख दिया होगा नबी के नाम पर। तो अहादीसे ज़ईफ़ा कसरत से हैं, तो अहादीसे ज़ईफ़ा के चलन की वजह से, उसका आम होने की वजह से नुकसान यह हुआ उम्मत मुस्लिमा पर कि ये अहादीसे सही पर अमल करना लोगों ने छोड़ दिया। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इस ताल्लुक से कई बातें लिखी हैं। मिसाल के तौर पर, मिसाल ही दूं क्या, वक्त बहुत निकल जाएगा, इबारत पढ़े बगैर मफहूम समझा दूं फिर, लेकिन मज़ा नहीं आएगा। शेख अलवानी की इबारत, इबारत जो दम है माशाल्लाह, जो वज़न है, क्या बोलते हैं आप लोगों की क्या राय है? हाँ है, टाइम है माशाल्लाह। देखिए, ये सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा की पहली जिल्द है, इसका सफ़ा नंबर 1। एक रिवायत है कि इमाम बैहक़ी के सुनन में है, वो रिवायत क्या है, मिन तमामिल हज अन तुहरिम मिन दुवैरत अहलिक। जो शख्स हज के लिए जाता है, हज को मुकम्मल करने वाले जो उमूर हैं उसमें से एक बात ये भी है कि आप अपने घर से एहराम बांध के निकलें। एहराम कहाँ बांधना चाहिए, इसमें कोई यानी क्या बोलते हैं उसको, पेचीदगी है क्या? आम मुसलमान भी जानता है एहराम कहाँ से बांधना चाहिए, मीकात से बांधना चाहिए। मैंने आप लोगों को चंद दिन पहले बताया था, मैंने आपको बताया था मैं कि शेख इब्न उसैमीन ने कहा रहमहुल्लाह कि एहराम मीकात पर बांधना चाहिए, मीकात से पहले भी नहीं बांधना चाहिए। मिसाल के तौर पर इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह ने फतवा दिया, किसका नाम लेकर, इब्न तैमिया का नाम लेकर, किसका नाम लेकर, इब्न तैमिया का नाम लेकर के फतवा दिया इब्न उसैमीन ने रहमतुल्लाह, कि जो शख्स हवाई जहाज का सफर कर रहा है, इब्न तैमिया ने कहा, गौर कीजिए आप, पता नहीं कितने लोग गौर कर रहे हैं, इब्न उसैमीन ने कहा रहमतुल्लाह कि शेख उलइस्लाम इब्न तैमिया ने कहा कि जो शख्स हवाई जहाज का सफर कर रहा है उसको चाहिए कि मीकात पर ही एहराम बांधे, उतरने के बाद नहीं, वो जिद्दा में उतरे, कहीं भी उतरे, उतरने के बाद मीकात एहराम नहीं बांधना चाहिए, मीकात पर ही बांधना चाहिए, जहां से उसकी उड़ान हो रही है मीकात पर से वहीं एहराम बांधना चाहिए, उतरने के बाद नहीं। हवाई जहाज में जो लोग सफर करते हैं, ये किसका फतवा है, ये इब्न तैमिया का रहमतुल्लाह। आपको ताज्जुब नहीं हो रहा है? हो रहा है ताज्जुब, ताज्जुब इस बात पर हो रहा है कि हवाई जहाज से मुताल्लिक इब्न तैमिया ने कैसी बात कह दी। ये सबकी नज़रें मतलब सबकी नज़रों को मुतवज्जा करने वाली बात है। ये मकसूद ये था कि इब्न तैमिया रहमतुल्लाह के दौर में जो ग़ाली किस्म के जो सूफिया थे, जो अपने बारे में कहा करते थे कि हम यहाँ से वहाँ तक उड़ करके चले जाते हैं, मैं दमिश्क में हूँ, यहाँ से जो है मतलब अचानक आनन फानन मुझे मक्का पहुँचा दिया जाता है, तो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने कहा कि ठीक है मैं मान जाता हूँ, लेकिन उतरने के बाद एहराम नहीं बांधना, मीकात पर बांधना, उतरने के बाद मानते हैं तो आपका एहराम दुरुस्त नहीं है, समझ रहे हैं आप? ऐसे इन लोगों की जो मतलब पोल खुली इनकी, उसको रखकर कि इब्न उसैमीन ने कहा रहमतुल्लाह दौरे हाजिर में हवाई जहाज में अगर कोई जाता है उतरने के बाद नहीं, वो मीकात पर ही एहराम बांधे। लेकिन हमारे पास हम देखते हैं हिंदुस्तान में लोग अपने घर से ही एहराम बांध के निकलते हैं, वो इस वजह से कि आसान नहीं है वहां एहराम बांधने के लिए। उसकी ये तौजीह की जाती है कि जैसे दो चादरें आपका लिबास हैं, बस एक लिबास के तौर पर पहने, उसके महजूरात के साथ नहीं, क्या क्या ममनुआत हैं उन सब का ख्याल करते हुए नहीं। जैसे कोई चादर अपने ऊपर डाल लेना चाहता है, डाल ले वो, लेकिन जब वो एहराम मीकात के करीब पहुंचेगा तब वो पूरी मुकम्मल तौर पर नियत करे, वो एक एहराम के तौर पर वो लिबास में आए, वो एक तौजीह की जाती है। वल्लाहु आलम, कोई इससे भी बचने के लिए मुकम्मल तौर पर वहाँ से एहराम बांधता है, लाबास, ये तो ज़्यादा अच्छी बात है। लेकिन जो है इस मुनकर रिवायत की बुनियाद पर कि अपने घर से एहराम बांध करके निकलो, तो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं कि ये जो रिवायत है, ये रिवायत तो मुनकर रिवायत है, जबकि मीकात बयान किए गए हैं, सही है इनकी हदीस है। मैं दमिश्क में कुछ लोगों को देखा कि अपने घर से एहराम बांध के निकलते हैं, मैंने जब उनको मना किया, मीकात वाली हदीस सुनाई मैंने उनको, तो उन्होंने जवाब में मुझे ये हदीस सुनाई कि मिन तमामिल हज अन तुहरिमा मिन दुवैरति अहलिक,
यानी जो हमने नुक्ता बयान किया ना आपके सामने कि अहादीस ज़ईफ़ा के मुज़िर असरात, एक मुज़िर असर ये है कि अहादीस सहीहा पर ये गालिब आ गई हैं। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने आखिर में लिखा, फनजुर फनजुर यानी गौर कीजिए आप, मबलग असर अहादीस ज़ईफ़ा फी मुखालफत अहादीस सहीहा व शरिया अल मुस्तकर्रा ولقد رأيت بعض مشايخ الأفغان هنا في دمشق في إحرامهم وفهمت منهم أنه أحرم وفهمت منهم أحرم من بلدي فلما أنكرت ذلك فلما أنكرت ذلك فلما أنكرت ذلك عليه احتج علي بهذا الحديث ولم يدري المسكين أنه ضعيف لا يحتج به ولا يجوز العمل به لمخالفته سنة المواقيت المعروفة. समझ रहे हैं आप, मवाकित बयान किए गए हैं, उसके होते हुए आप एक ज़ईफ़ हदीस को इस्तदलाल के तौर पर पेश कर रहे हैं, यानी अहादीस ज़ईफ़ा के मुकाबले सहीहा के मुकाबले में अहादीस ज़ईफ़ा का आम होने का मुज़िर असर ये है कि वो दीन का हिस्सा बन जा रही हैं। बात अच्छी तरह वाज़ेह हो गया आपको, ये बात एक मिसाल नहीं, इस बात को कई जगहों पर शेख अल्बानी ने पेश किया है रहमतुल्लाह। चलिए मैं दूसरी बात बताता हूं आपको। दूसरी बात ये ही, हम चूंकि सलफ़ी लोग हैं, सलफ़ी लोग इस माने में कि माँ बाप हमारे सलफ़ी, अक्सर जो यहाँ बैठे हुए इनकी बात कर रहा हूँ मैं, लेकिन अगर आप बाहर जाएंगे हमारे माँ बाप अहनाफ, हमारे दादा दादी, हमारे नाना नानी सब ननियाल ददियाल सब अहनाफ, बरेली किस्म के लोग, मज़ार परस्त लोग, वाहियात के गिरफ्तार लोग। यहाँ मैं पेश करूँगा कोई बात, मैं भी हंस पड़ूँगा, आप भी हंस पड़ेंगे, क्या बदअकीदगी है ना ये। आप उनके हलके में बैठिए, झूम झूम जाएंगे सब, अगर ऐसी बातें आएंगे तो तकबीर बुलंद होगी, उसी पर उनको इस्तिनादी हैसियत दी जाएगी। इन ज़ईफ़ अहादीस के मुज़िर असरात देखें, कितना शिर्क आया है उम्मत मुस्लिमा में। एक रिवायत आती है जिसमें ये बात है कि लवी अतकद अहदुकुम, रिवायत पर गौर कीजिए आप, लवी अतकद अहदुकुम बिहजरिन लनफअहू, अगर तुम में का कोई शख्स एक पत्थर, पत्थर समझिए पत्थर रखा हुआ है, पत्थर से मुतालिक एतिकाद है कि जो है मतलब कुछ आप अच्छा ख्याल रखते हैं कि मेरे लिए नफा बख्श साबित हो सकता है, ये मेरे लिए ज़िंदगी में अच्छा कर सकता है, तो फिर लनफा आहो, तुम्हारे अकीदे के मुताबिक वो आपको फ़ायदा पहुंचा देगा। आज हमारे पास मज़ार परस्ती के नाम पर, हजर परस्ती के नाम पर ये सब चीज़ें हैं नहीं हैं। आप चाहें तो अपने इलाके में देखो, उसके अंदर तनव्वो देखना चाहते हैं तो आलमी सतह में देखो, आप किस कदर अजीब अजीब चीज़ें हैं नसरुल्लाह सलामा, आप रो पड़ेंगे वल्लाह, कलीजा मुँह को आ जाएगा, कितनी कबीज सूरत हो गई है हमारी, जबकि इस दौर में सब हमको देख रहे हैं और हम पत्थर को लेके बैठे हुए हैं। अब देखो इस हदीस को रखकर के शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि हुआ, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा में इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह का कलाम नकल किया इग़ाथतुल अहफ़ान से कि हुआ मिन कलाम उब्बादिल असनाम, ये रसूलुल्लाह का कलाम नहीं है, किसका कलाम है ये सनम परस्त लोगों का कलाम है, ये बुत परस्तों के कलाम है। ये कहा कि हुआ मिन कलाम उब्बादिल असनाम अल्लज़ी युहसिनून ज़न्नहुम बिल अहजार, जबकि इब्न हजर ने, इब्न तैमिया ने, मुल्ला अली क़ारी ने, इब्न क़य्यिम ने इसको ला असला लहू लिखा, मौजू रिवायत है, लेकिन इसको एक हलके में एक मुस्तनद बात समझी जाती है, नबी के नाम पर बयान की जाती है और लोग उसमें गिरफ्तार हैं। अल्लाहु अकबर, दो चीज़ें बयान की मैंने आपके सामने, एक तीसरी चीज़ वो ये है कि अहादीस ज़ईफ़ा का एक मुज़िर असर ये भी है कि बिदआत को बहुत फ़रोग मिला है। आप बिदअतियों की मजलिस में देखो, आप टटोलते रह जाएंगे, एक हदीस नहीं मिलेगी आपको जो नबी की तरफ उसकी निस्बत सही हो, मौजू ज़रूरत पड़ेगी तो बोल देंगे वो सही है, इनकी हदीस है, लेकिन इस्तदलाल गलत होगा, लेकिन बस मुनकर रिवायतें,
कोई पूछने वाला नहीं कहाँ है हदीस ये, और ये बताने के लिए कभी जरूरत नहीं करते, और बताना पसंद भी नहीं करते, बताने की अहमियत भी नहीं देते, जरूरत ही नहीं उनको उसकी। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने ये जो किताब है अल अजवीबा नाफिया अन असीलती लजनती मस्जिद जामिया, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह मुल्क शाम के हैं, दमिश्क के, दमिश्क में थे ना तब, उस वक्त की बात है, नहीं अम्मान की बात है, उर्दून कि वहाँ शेख अल्बानी कहते हैं कि एक मस्जिद थी सलफ़ी मस्जिद, खुद उस मस्जिद में कई चीज़ें ऐसी थी जो खिलाफ सुन्नत थी, दूसरी मस्जिदों का हाल छोड़ो, बोले शेख अल्बानी ने एक मस्जिद है सलफ़ी मस्जिद और वहाँ यह हाल है। खैर अल्लाह जजाए खैर दे उस मस्जिद के ज़िम्मेदारों को। शेख अल्बानी ने कहा उस मस्जिद के ज़िम्मेदारों ने कुछ सवालात लिख कर के बड़े बड़े उलमा के सुपुर्द किए कि इस ताल्लुक़ से जवाब दें, मस्जिद की कमेटी ने। शेख अल्बानी को भी वो सवालात पहुँचाए गए, तो शेख अल्बानी ने उन सवालात के जो जवाब दिए हैं वो यही रिसाला है। इस रिसाले के आखिर में शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने बिदअुल जुमा, जुमा में जो अजान सानी होती है, शेख अल्बानी का कहना यह है रहमतुल्लाह कि अजान ऊपरी हिस्से में होनी चाहिए। कहाँ होनी चाहिए? ऊपरी हिस्से में। कहा कि उम्मत मुस्लिमा ने इस सुन्नत को छोड़ दिया, कहा शेख अल्बानी ने, और इस दौर में माइक के ज़रिए से अजान दी जाती है, जहाँ ऊपर देने से 10 किलोमीटर दूर तक जाती है अजान। शेख अल्बानी ने कहा कि वो वजह अलग है, आवाज़ दूर तक पहुँचाना अलग है, लेकिन मुअज्जिन का मकाम जहाँ होना है वो क्यों तर्क किया जा रहा है, उसके साथ आप उस सबब को इख्तियार कीजिए। आवाज़ को दूर तक पहुँचाना वो दूसरी चीज़ है, मुअज्जिन का मकाम कहाँ है उसको तय करना वो एक अलग मकाम है। शेख अल्बानी ने यह बात कही, अज़ान सानी का मामला है, इन सब उमूर पर तफसीली गुफ्तगू की शेख अल्बानी ने रहमतुल्लाह। आखिर में बिदअुल जुमा से मुतालिक शेख अल्बानी ने लिखा और कहा कि सिर्फ जुमा के दिन को ले लो कितनी बिदआत उम्मत मुस्लिमा के अंदर हैं, लेकिन शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा इन सारी बिदआत का खुलासा क्या है। देखो शेख अल्बानी की ज़ुबान सुनो, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं वज़ालिका लिअन्ना असबाब अल-बिदअति कसीरतुन जिद्दा, बिदात को जो फरोग मिला है उसके कई असबाब हैं, ला मजाल लिज़िक्रिहा अलान, इस वक्त उसकी तफसील में नहीं बयान कर सकता, वलाकिन अज़कुरु सबबन वाहिदन मिन्हा, लेकिन अब मैं सिर्फ एक सबब तो जरूर बयान करूंगा, वह क्या है, वह अज़रिबु अलैहि मिसालन, और एक मिसाल दूंगा उसके लिए, लेकिन जो सबब है वो सुना दे रहा हूं मैं आपको, सिर्फ एक सबब, फमिन असबाबिल इब्तिदाई फिद्दीन, फमिन असबाबिल इब्तिदाई फिद्दीन अल अहादीथु ज़ईफतु वल मौज़ूआ फ़क़द यख़फ़ा अला बअज़ अहलिल इल्म शैउन मिन्हा व यज़ुन्नुहा मिनल अहादीथिस सहीहा फ़यअमलु बिहा व यतक़र्रबु बिहा इलल्लाहि तआला थुम्मा युक़ल्लिदुहु फ़ी ज़ालिका الطلبة والعامة فتصير سنة متبعة। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने लिखा कि बिदआत को जो फ़रोग मिला है उसके असबाब कई हैं, लेकिन एक बहुत अहम सबब यह है कि अहादीस ज़ईफ़ा का चलन। अब देखो आप, एक हदीस आती है कि इज़ा सअलतुमुल्लाह फ़सअलूहु बिजाही फ़इन्न जाही इंदल्लाहि अज़ीम, एक हदीस आती है कि जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो मेरा वास्ता दे के दुआ करो, इसलिए कि मेरा वास्ता बहुत अजीम वास्ता है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह कायदतुन जलीला जो उनकी किताब है उसमें बहुत मुफस्सल लिखा है, अल कायदा अल जलीला में लिखा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, नहीं वो नहीं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तकुनु कल्लज़ीना आज़ा मूसा فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها। इब्न तैमिया ने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम वकान عند الله وجيها, अल्लाह के यहाँ वजीह हैं, बावकार हैं, बाअज़मत हैं, और अल्लाह के रसूल उनसे भी अफजल हैं, तो उनसे भी बड़ा मकाम है, लेकिन इस वजीह होने का ये माना नहीं है कि आपको वास्ता रख करके दुआ किया जाए। ये चीज़ नहीं बताई गई शरीयत में। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने सिलसिलतुल अहादीस सहीहा का बड़ा हिस्सा इसी पर लगाया है आगाज़ में,
फिर उन्हीं को रख कर के शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने मुफसल इस किताब ही को तरतीब दे दिया आपने, अतवस्सुल अनवाउ व अहकामु, वरना इनमें की जो अहादीस हैं इसके एक एक हदीस को रख कर इसी में दिलासा किया शेख अल्बानी ने। अब देखो बिदात को फ़रोग कैसे मिलता है, अल्लाह जज़ाए खैर दे, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने एक ऐसी बात लिखी है, देखो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। एक जगह पर शेख अल्बानी ने लिखा है रहमतुल्लाह सिलसिलतुल अहादीस ज़ईफ़ा जिल्द नंबर एक सफ़ा नंबर 94, उसमें लिखा है कि हाज़ा व इन मिनल आसारी सैया अल्लती तरकत हाज़िहिल अहादीस ज़ईफ़ा फ़ी तवस्सुल अन्नहा सरफत कसीरन मिनल उम्मती अन तवस्सुलिल मशरूअ इला तवस्सुल इला तवस्सुलिल मुब्तदा। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं इस ज़ईफ़ हदीस का मुज़िर असर देखो, अगर हम पूछ लें किसी मुसलमान को वसीले से मुतालिक दुआ में, तो उम्मत मुस्लिमा का बड़ा हिस्सा क्या कहती है, क्या कहती है, अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना से दुआ करना करके कहती है क्या, नेक आमाल से वसीला लो, मसलन नजरिया तो छोड़ो फ़ेलन कोई करता है क्या, अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना से कोई दुआ करता है, अपने नेक आमाल को रख करके इतनी हिम्मत है हमारे अंदर, मैं माजी के एक साल को याद रखूं और क्योंकि इसमें दो तीन अमल मेरे ऐसे थे अल्लाह मैंने तेरे लिए किए, मैंने मेरे लिए मसला हल कर दे, है हमारे अंदर इतनी जरूरत, कितना मतलब फुकदान है देखिए, नजरियाती तौर पर भी अमली तौर पर भी। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने एक बात लिखी है, देखो आप मैं उनकी इबारत पढ़ करके सुनाता हूँ। देखिए अल्लाह अकबर, शेख अल्बानी ने कहा फहल समीअता फहल समीअता, क्या आपने सुना है फहल समीअता अय्युहल क़ारी अल करीम अहदन यतवस्सलु बिहाज़ा औ बिगैरिही मिम्मा फी माना, यानी ऐ मेरे दीनी मुस्लिम भाई क्या आपने किसी भी मुसलमान को मशरू जो वसीला है अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना से वसीला नेक आमाल से किसी नेक सालेह जिंदा शख्स से दुआ करने की बात करना, ऐसे वसाइल को इख्तियार करते हुए कभी देखा आपने, अम्मा अना फअकूलु आसिफन इन्नी लम अस्मा ज़ालिक, जहाँ तक मेरा मसला है बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मैंने तो किसी को ऐसा कहते हुए नहीं सुना, व अज़ुन्नु अन्ना जवाबक सयकूनु कज़ालिक, आपने भी नहीं सुना होगा मेरा यकीन यही है, फमस सबब फी हाज़ा, क्यों उम्मत मुस्लिमा में जो मशरू वसीला है वो नहीं है, क्यों नहीं है, बिदती वसीला है मशरू वसीला नहीं है क्यों, ज़ालिका हुआ मिन आसारी ज़ालिका हुआ मिन आसारी इंतिशार अल अहादीस ज़ईफ़ा बैन अन्नास, इस तरह की जो अहादीस ज़ईफ़ा है उसका मुंतशिर होना, व जहलिहिम बिस्सुन्नत सहीहा सुन्नत सहीहा से रूगरदानी नादानी जहालत, فَعَلَيْكُمْ بِهَا أَيُّهَا الْمُسْلِمُونَ عِلْمًا وَعَمَلًا تَهْتَدُوا وَتَعِزُّوا, ऐसा लिखा शेख अल्बानी ने रहमतुल्लाह। आप अंदाज़ा लगाइए बिदात को कैसे फ़रोग मिल रहा है अहादीस ज़ईफ़ा से, उम्मत मुस्लिमा के सिवाय सलफ़ी हज़रात को छोड़ करके, ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ, और बेशतर सलफ़ी हज़रात में भी नज़रियाती इल्म है अमली नहीं, अमली तौर पर हम अपने आमाल को वसीला बनाने की मतलब हमारे अंदर ज़िंदगी में नहीं है, नजरिया है कि ऐसा होना चाहिए ऐसा है अहदीस में, लेकिन अमली तौर पर ऐसा नहीं है, अस्माए हुस्ना के हद तक हद तक है अस्माए हुस्ना से मुतालिक, अपने नेक आमाल का वसीला देना नजरियात या इल्म है, अमली और तदबीकी इल्म नहीं है। लेकिन यहां देखिए बिल्कुल बरअक्स मामला है, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने वो हदीस मन हज्जल बैत वलम यज़ुरनी फ़क़द जफ़ानी, जिसने हज किया और मेरी जियारत नहीं की उसने मेरे साथ ज्यादती की, सुना आपने कभी इस बात को, चंद दिन पहले एक साहब ने मुस्तकिल फोन किया, फोन करके कहा कि मेरे और मेरे घर वालों में इख्तलाफ हो चुका है, मेरे घर के जो बुजुर्ग लोग हैं वो कह रहे हैं कि जो है मदीना जाना लाजमी है, खबर के पास जाना लाजमी है, वरना हमारा उम्रा कबूल नहीं होगा हमारा, जबकि हज का या उम्रे का ताल्लुक मदीने से है किसी तौर पर भी नहीं, हाँ उतनी दूर जाता है तो आदमी जाके आ जाए, बल्कि जाना मशरू है आम तौर पर,
हज और उम्रे की इबादत से जुड़ करके नहीं। इसीलिए मौलाना बशीर सहसवानी रहमतुल्लाह ने सिर्फ लोगों को इल्म देने के लिए हज को गए। उस ज़माने में आज से तकरीबन 100 साल पहले की बात है, हज को गए जाकर के बराह रास्त वहाँ से जो है इंडिया आए, ये बताने के लिए कि मदीना जाना हज के उम्र में से नहीं है, सिर्फ बताने के लिए। अल्लाह अकबर, बहुत जिगर की बात है। अल्लाह अल्लाह क़यामत के दिन जन्नत में नबी के सोबत उनको नसीब करे। अल जज़ाउ मिन जिन्सिल अमल, हदीस के एहकाक हक के लिए गए थे वो। अल्लाह अकबर। चलिए एक और मामला, वो ये है कि इनकारु शैइन मिन उसूलिल एतिकाद, यानी जो वाज़े वाज़े उमूर हैं दीन के अहादीस ज़ईफ़ा की वजह से वो ख़ुद मुतासिर हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर इमाम महदी आएंगे ना, दज्जाल का खुरूज होगा ना, उसके बाद याजूज माजूज का ज़ुहूर होगा ना, ईसा अलैहिस्सलाम भी नाजिल होंगे। लेकिन एक हदीस आती है सुनन इब्न माजा में, जो असलन उसके कुछ अल्फाज सही हैं लेकिन उस हदीस में एक बात है, एक जुमला है, वो दुरुस्त नहीं, वो मुनकर है कि ला महदिया इल्ला ईसा, महदी कोई नहीं है, जो है वो ईसा ही है। अच्छी तरह बात वाजी होगी आपको। इस रिवायत को रख कर के कादियानी लोग यही नजरिया रखते हैं कि मेहदी कोई आने वाले ही नहीं है और ईसा का इंतकाल हो चुका है उनकी नज़र में, नसलुल्लाह सलामा, बदअकीदगी। और फिर वो पहले तो ये कहा कि जो ला महदिया इल्ला ईसा, जो भी मेहदी है वही ईसा है, मेहदी कोई अलग से नहीं है, तो ख़ुद को उन्होंने ईसा कहा मरहला ब मरहला ब मरहला। फिर कहा कि ईसा अलैहि सलाम का इंतकाल हो चुका है, फिर एक अलग नज़रिया खड़ा। खैर वो कोई अलग मौजू। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने उस हदीस को रख कर के कहा कि वहादल हदीस तस्तगिल्लुहु ताइफतुल क़ादियानिया फि दावती लिनबीहिम अलमज़ऊम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद अलक़ादियानी अल्लज़ी इद्दअ नबुव्वा। शेख अल्बानी ने कहा कि इसी इस जैसी हदीसों को मुनकर रिवायत को रखकर ही इन्होंने इतना बड़ा नज़रिया गढ़ा। मौलाना वहीदुद्दीन खान को जानते हैं हम, दिल्ली वाले, उनसे मुताल्लिक़ प्रोग्राम किया था हमने आपकी मस्जिद में। उन्होंने भी मेहदी का इनकार करते हैं और मुझे ताज्जुब हुआ, क़यामत के अलार्म जो उनकी किताब है उसमें इसी हदीस को लिखा है उन्होंने। इससे मुताल्लिक़ जो अहादीस सही हैं उस पर नज़र डालना ही नहीं चाहते, पहले एक अकीदा घड़ लेते हैं, शुभात बिठा लेते हैं और उसके मुताबिक देखते हैं कि कुछ भी मिल जाए, मौजू रिवायती सही मिल जाए, ज़ईफ़ हदीसें सही मिल जाए, सही हदीस मिल जाती है तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। हमारे मौक़िफ़ के मुताबिक सही हदीस मिल गई, ज़ईफ़ भी मिल गई तो वो भी चलेगा उनको, नसरुल्लाह सलामा। इसी तरह से आखिरी बात वो ये है कि अहादीस ज़ईफ़ा को फ़रोग़ देने की वजह से उसका जो फ़रोग़ पाना है उसका एक बहुत अजीम नुकसान उम्मत मुस्लिमा को इस सूरत में भी मिला है कि एक रिवायत आती है, जबकि वो रिवायत कहाँ है किसी को नहीं मालूम। मुहद्दिसीन ने इतनी खोज की, इतनी खोज की, इतना वक्त सर्फ किया कि कहाँ हो सकती है वो रिवायत, कहीं भी नहीं मिल सकी। इख्तिलाफ़ उम्मती रहमतुन, सुना है आपने, मेरी उम्मत का इख्तिलाफ़ रहमत है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने लिखा, देखिए बहुत दिलचस्प बात है, देखिए शेख अल्बानी क्या लिखते हैं, देखिए इख्तिलाफ़ उम्मती रहमतुन अस्सहीह अज़ईफ़ा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 141 कहते हैं कि ला असल लहू, इसकी कोई असल ही नहीं है। उसके बाद शेख अल्बानी ने लिखा वलक़द जहद अल मुहद्दिसून, वलक़द जहद अल मुहद्दिसून फ़ी अन यक़िफ़ू लहू अला सनदिन, उसकी किसी एक सनद से तो वाकिफ़ हो जाएं, फ़लम युवफ़िक़ू, उसे वाकिफ ही नहीं हो सके, मुवफ़िक़ ही नहीं हो सके। हत्ता क़ाला सुयूती अल जामिउ सगीर में हाफिज़ सुयूती ने यहाँ तक लिख दिया वलअल्लहु खुर्रिज फ़ी बाज़ कुतुबिल हुफ़्फ़ाज़ अल्लती लम तसिल इलैना, हो सकता है किसी
मुहद्दिस ने अपनी किताब में उसकी तखरीज की हो, सनद से उसे बयान किया हो, वो किताबें हम तक ना मिल पाई हों। हाफिज़ सियूती 10वीं सदी हिजरी के हैं, 10वीं सदी हिजरी के आगाज़ में इंतकाल हुआ उनका। शेख अल्बानी कहते हैं कि वहाज़ा बईदुन इंदी, ये बात नाकाबिल एतबार है, गलत बात है। क्यों? इज यल्ज़म मिन्हू अन्नहु ज़ाहा अलल उम्मति बादु अहादीसिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाज़ा मिम्मा ला यलीकु बिमुस्लिमिन एतिकादुहु। इससे ये नतीजा आएगा कि नबी की कुछ हदीसें ज़ाया भी हो सकती हैं। पूरे मुहद्दिसीन मुत्तफ़िक़ तौर पर कहने के कहीं नहीं मिल सकी वो रिवायत, और ये एक नुक्ता निकालना कि कहीं हो सकती है हम ज़ाया हो गई, नबी की बात ज़ाया हो सकती है क्या? अबदन। किसी उलमा की बड़ी तादाद ऐसी है जिनकी किताबें ज़ाया हो चुकी हैं, दीन ज़ाया हुआ क्या? किसी ने कुछ लिखा, किसी ने कुछ किया, वो ज़ाया हो सकता है। असल दीन अल्लाह को जो मतलूब है वो तो पहुँचेगा, वो आपकी जो खिदमत थी वो ज़ाया हुई, अजर ज़ाया नहीं हुआ आपकी खिदमत, लेकिन अल्लाह का दीन वो ज़ाया नहीं होगा। शेख अल्बानी ने उसके बाद आखिरी में पूरी हदीस की तखरीज की, करने के बाद शेख अल्बानी ने लिखा देखिए गौर कीजिए इस इबारत को, व इन मिन आसारी हाज़ल हदीस अस्सय्या अन्न कसीरन मिन अल मुस्लिमीन युकिरून बिसबब अल इख्तिलाफ अल शदीद अल वाक़िअ बैन अल मज़ाहिब अल अरबअ। आलमी सतह पर मुसलमानों की बड़ी तादाद ऐसी है जो मसाले के अरबा है ना, इख्तलाफ होता ना, कहते हैं कि जो ये इख्तलाफ जो है ये रहमत है उम्मत मुस्लिमा का। इसीलिए इब्न हज़्म ने कहा रहमहुल्लाह, अगर इख्तलाफ रहमत है तो क्या इत्तेफाक अजाब है क्या उम्मत का? ऐसे पूछा इब्न हज़्म ने रहमहुल्लाह अल मुहल्ला में। अल मुहल्ला में इब्न हज़्म ने लिखा इख्तलाफ उम्मत रहमतुन, तो क्या उम्मत मुस्लिमा का इत्तेफाक पर तो अजाब होगा क्या? तो इत्तेफाक इख्तलाफ करना अच्छी बात है क्या? नहीं, इख्तलाफ से तो गुरेज किया गया, बल्कि साबिका उम्मतों की हिलाकत का सबब बताया गया। वो अक़रब इला सुन्ना की दावत देने के बजाय आप गोया के मतलब मुख्तलफ रहने की बात कर रहे हैं, और गोया के अलग अलग दीन बन गया है ये, जैसे वो एक मजहब है, वो एक मजहब है, वो एक मजहब है, वैसे मुख्तलिफ दीन बन गए हैं। एक दीन छोड़ के दूसरे दीन जाने वाली बात आ रही है, नज़रुल्लाह सलामा। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा وَلَا يُحَاوِلُونَ أَبَدًا الرُّجُوعُ بِهَا إِلَى الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ الصَّحِيحَةِ كَمَا أَمَرَهُمْ بِذَلِكَ أَئِمَّتُهُمْ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ بَلْ إِنَّ أُولَئِكَ لَيَرَوْنَ مَذَاهِبَ هَؤُلَاءِ الْأَئِمَّةِ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ إِنَّمَا هِيَ كَشَرَائِعَ مُتَعَدِّدَةٍ يَقُولُونَ هَذَا مَعَ عِلْمِهِمْ بِمَا بَيْنَهَا مِنْ اخْتِلَافٍ وَتَعَارُضٍ لَا يُمْكِنُ التَّوْفِيقُ بَيْنَهَا إِلَّا بِرَدِّ بَعْضِهَا الْمُخَالِفِ لِلدَّلِيلِ وقبول بعضها الآخر الموافق له وهذا ما لا يفعلون وبذلك فقد نسبوا إلى الشريعة التناقض وهو وحده دليل على أنه ليس من الله عز وجل لو كانوا يتأملون قوله تعالى في حق القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا فالآية صريحة في أن الاختلاف ليس من الله فكيف يصيح إذن جعله شريعة متبعة ورحمة من ورحمة منزلة। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने कहा कि मसालिक अरबा की वजह से चार दीन बन गए हैं। हर शख्स अपने मसलक को साबित करने के लिए पूरा जोर लगाता है और उसी दलील को साबित करने की कोशिश करता है जो उनके मुआफिक हो, और मुखालिफ के दलील को मुकम्मल नाकिस और गैर मोतबर बनाने की कोशिश करता है, जिससे नतीजा ये निकलता है गोया के दीन के अंदर तनाकुज है। दीन के अंदर क्या है? तनाकुज है। कहा कि अल्लाह की इस आयत पे गौर नहीं किया क्या इन लोगों ने? वलो काना मिन इंदी गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कथीरा। कहते हैं कि ये तनाकुस जो पेश करते हैं अपने इस मसाले के अरबा के नतीजे में, ये खुद सबसे बड़ी दलील है इख्तिलाफ उम्मती रहमतुन, गैर मोतबर बात है, गैर मोतबर बात है, नसरुल्लाह सलामा। ये बहुत बदतरीन चीज़ है। बाज़ लोग ये देखते हैं कि किसी मसले में फंस जाते हैं तो किस मसलक से राह मिलती है उसकी तलाश में रहते हैं। हमारे एक उस्ताद हैं, नाम बोलना मुनासिब नहीं, उन्होंने दौरान दर्स ये कहा था कि इख्तलाफ उम्मती रहमतुन, अब भले ही वो नबी का कौल नहीं है लेकिन जिसने भी कहा है सही कहा है कि जो है कभी हमें मुश्किल होती है तो हम उस मसले से ले लेते हैं। क्यों? शरीयत ने तसहील नहीं रखी है हमारे लिए, शरीयत ने तरखीस नहीं रखी है, शरीयत में रुख्सतें नहीं हैं, शरीयत में आसानियाँ नहीं हैं। आप खड़के पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ सकते हैं तो बैठने के लिए आपको हनफी बनना पड़ेगा, ये शाफी बनना पड़ेगा, या वही शरीयत आपके लिए रहनुमा हो जाती है। आप सफ़र में जाते हैं तो मसलक बदलना पड़ेगा आपको, आसानियाँ वही शरीयत नहीं देती आपको।
कितनी बदतरीन बात है ये, किसी तौर पर ये बात दुरुस्त नहीं है। अल्लाह ताला ने हर मामला शरीयत में रख दिया है, अतम है शरीयत, अकमल है, शामिल है सभी चीज़ों को, किसी चीज़ की तरफ दाएं बाएं देखने की ज़रूरत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इख्तलाफ उम्मती रहमतुन, ये बात जो है बहुत ही मुज़िर साबित हुई। और इसी तरह से अहादीस ज़ईफ़ा के आम होने का एक बहुत बड़ा नुकसान ये भी हुआ है कि कई सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन उनके ईमान पर आँच आई है। आपको मालूम है उम्मे हबीबा पर हमारा एक दर्स था रज़ी अल्लाह अन्हा, उनके जो शोहर थे कौन, उबैदुल्लाह इब्न जहश, उनके बारे में क्या बात आती है, नसरानी बन गए थे, मुर्तद हो गए थे। एक साबिकीन अव्वलीन को जिन्होंने मक्के में हर तरह की कुर्बानी दी, सहा उन्होंने हिजरत की और वहाँ आकर के वो नसरानी बने, मुर्तद बने, और उसके लिए जो बात मिल रही एक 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 ज़ईफ़ रिवायतें, ज़ईफ़ सनदें, जो खुद रुआत मोतबर नहीं है, उनसे हम बात ले रहे हैं एक मोतबर सहाबी की के एतवार ख़त्म करने के लिए, ये कैसे हो सकता है। कुछ सहाबा हैं जिनके फासिक होने से मुतालिक बातें मिलती हैं, उकबा बिन वलीद शराबी थे, यजीद इब्न मुआविया, क्या क्या बातें आती हैं उनके बारे में, कहने वाले कौन थे, शराफा थे क्या मुआशरे के, अखबसुन्नास मुआशरे के सबसे कमतर लोग वो यजीद के बारे में गुफ्तगू करते हैं, उनसे हमको रिवायतें मिलती हैं। एक एक मुसलमान से मुतालिक आप बात लेते हैं, किससे लेते हैं आप, आपको मालूम है एक शख्स आम है, आम इंसान है, आम मुसलमान है। अब आपको मालूम है कि एक शख्स झूठा है, बदतरीन किस्म का झूठा है, वो आपको खबर दे रहा है कि वो उसने ऐसे कहा, उसने ऐसे किया, आप बात ले लेंगे, आपका एतबार चला गया ना मुआशरे में, आपने कज़्ज़ाब पे एतबार किया ना, मतवाजी हो आपको। तो ऐसे कई सहाबा हैं, आप देखिए ना, हाँ ये पूरा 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 मजमू देखिए आप, किस्सा सुन ला तस्बुत, किस्सा सुन ला तस्बुत, किस्सा सुन ला तस्बुत, ये सब देखिए आप, शेख मशहूर हसन का काम है जज़ाहुल्लाहु खैरा। एक एक वाक़या पढ़ो आप, मिंबर व मेहराब में वाइजीन रमज़ान में वाक़यात सुनाते रहते हैं, यानी हया नहीं है, इल्म की हिम्मत, इल्मी हिम्मत नहीं है, पढ़ने का जो मलका नहीं है, लेकिन बस कहीं से वाक़यात मिल जाते हैं तो सुना देते हैं लोगों को। इसी तरह से ये भी किताब देखिए आप, इत्तिहामात ला तस्बुत, ये पढ़ने की किसी को जरूरत नहीं, क्यों, मस्त लोग हैं, एक किताब खोल के पढ़ने की हिम्मत नहीं है हमारे अंदर, हम किस्सा गो लोग बन चुके हैं, अगर इसके लिए मेहनत करेंगे तो आदमी की कमर टूट जाती है। तो बहरहाल ये सब उसके असबाब हैं। आखिरी बात हमारे दर्द से मुतालिक, अब करना क्या चाहिए मुसलमान को, अब मैं आपसे क्या कहूँ, हम तालिबे इल्म हैं, हम असाबे इल्म हैं, लेकिन इस फिक्रे को आम करने की ज़रूरत है। पहली बात यह है कि हदीस ज़ईफ़ हो तो उस पर अमल नहीं कर सकते, ला यजूस मुतलकन, किसी भी बाब में हो, फ़ज़ाइल के बाब ही में क्यों ना हो। इमाम बुखारी की में, इमाम बुखारी के सही में जो फ़ज़ाइल पर मबनी जो अहादीस हैं, क्या कुछ कम हैं, उम्र नू चाहिए अमल करने के लिए, क्या बताइए, क्या चाहिए और, उसके लिए ज़ईफ़ हदीस की ज़रूरत है क्या, हरगिज़ नहीं। अलजामुल कामिल हाफिज़ डॉक्टर ज़िया के आप ले लें, फ़ज़ाइल से मुतालिक कितने अहादीस हैं, ज़िंदगी लग जाएगी। किसी बाब में भी, अकीदे के बाब में एक जैसी बात है, हलाल हराम से मुतालिक जैसी बात है, फ़ज़ाइल के बाब में भी ज़ईफ़ हदीस पर अमल करना ला यजूज़। दूसरी बात, अहले इल्म पर ज़रूरी है कि तहज़ीर करें उम्मत को अहादीस ज़ईफ़ा से। खुतबात पेश करने वाले लोग, दुरूस पेश करने वाले लोग, तकरीर करने वाले लोग, अंजुमन में 5 मिनट की गुफ्तगू करने वाले लोग भी नबी का नाम लेकर बात करते हैं तो तसब्बुत ज़रूरी है, तलाश और जुस्तजू ज़रूरी है कि हदीस सही है कि नहीं है। उन सारी किताबों से परहेज़ करना भी ज़रूरी है जो अहादीस ज़ईफ़ा अपने अंदर रखती हैं। फ़ज़ाइल आमाल, मौलाना ज़करिया साहब की किताब, अच्छी बातें भी होंगी लेकिन अहादीस ज़ईफ़ा का अंबार है वो, या इन जैसी सारी किताबों से परहेज़ करना चाहिए इसमें अहादीस ज़ईफ़ा हो। एक आम मुसलमान के लिए, एक आम मुसलमान के लिए ये भी ज़रूरी है कि कोई हदीस उन तक पहुंचती है, अमल करने से पहले उसका सेहत और ज़ौफ़ मालूम कर लेना चाहिए, सवाल कर लेना चाहिए, और फिर उन
अहादीस की किताबों को बकसरत पढ़ना चाहिए जिसमें सिर्फ सही अहादीस को जमा की गई हैं, जैसे सही हैन है। इसी तरह से वो सारी किताबें जैसे मिश्कात हो उसमें सेहत उज़ोब का एहतमाम किया गया है, वो तिब्बी नबवी है उसमें सेहत उज़ोब का एहतमाम किया गया है, वो सिलसिलतुल अहादीस सहीह है वो, या जिस पर एक मुसन्निफ़ ने लिखा है कि इसमें सारे अहादीस मैंने सही ही जमा की हैं, जिस मौजू से मुतालिक लिखा है उन्हीं किताबों को पढ़ना चाहिए, ये उसका तदारुक है। मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। मौजू से मुतालिक कोई सवाल हो तो बताइए। मौजू वाज़ेह है आज का। बारकल्लाहु फीकुम, सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक। आखिर में मैं सिर्फ अखलाकी तौर पर नहीं, इबादत के तौर पर कुछ लोगों का शुक्र अदा करना चाहता हूँ। ये मुस्तकिल एक इबादत है। सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए हमको कि अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम अता किया और सलफ़ी बनाया, और अल्लाह ताला ने इस अजीम खिदमत के लिए चुना, तौफीक दी, अल्लाह ताला ने वसाइल फराहम की, आसानियाँ पैदा की, मुआमलात को जमा किया अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। मैं अपनी सवाबदीद पर बहसत इंसानों के, सबसे पहले मैं शेखुल जामिया का शुक्र अदा करता हूँ जिन्होंने इस राय का खैर मकदम किया, सराहा, उसमें दिलचस्पी ली, हिम्मत अफजाई की, जो उनके बस में था उसके लिए आसानियाँ पैदा की। दूसरे नंबर पर हमारे उन इख्वान का शुक्र अदा करता हूँ जिन्होंने शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की किताबें हमारे लिए ख़रीद करके दी, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। उसके बाद हमारे इन इख्वान का जिनमें खुसूसियत के साथ शेख सुफियान, शेख शुआइब, शेख हमदान, शेख इसहाक़, शेख अख्तर, शेख फसीम और हाफिज़ अब्दुल मतीन, और हमारे वो सारे इख्वान जिन्होंने इनके इयानत की, इनकी मदद की, इनके लिए आसानियाँ पैदा की, शेख मुजम्मिल भी उसमें थे। मेरी अपनी मालूमात में जिनके नाम आ रहे हैं, काफ़ी हसास वाक़े हुआ हूँ, अपने लिए जो करते हैं बहुत देर तक याद रखता हूँ और हमेशा याद रखता हूँ, गायबाना याद रखता हूँ, दुआएं देता हूँ, नज़रअंदाज नहीं करता हूँ। अल्लाह ताला इन सबको बेहतरीन अजर अता करे, बेहतरीन बदला दे। हमारे वालिदैन जिन्होंने हमें पढ़ाया, तरबियत दी, अल्लाह उनको बेहतरीन अजर दे। मेरी अहलिया को जो इस प्रोग्राम से मुतालिक भी, दीगर प्रोग्रामों से मुतालिक भी अपनी ताकत, अपनी सलाहियत के मुताबिक मुकम्मल साथ देती हैं, अल्लाह ताला इनको भी इसका बेहतरीन अजर दे। और हमारे वो सारे इख्वान, शेख अब्दुल मजीद हफिज़ाहुल्लाह, शेख तस्खीर हफिज़ाहुल्लाह, शेख अमीन अंसारी हफिज़ाहुल्लाह, शेख इलियास मक्की हफिज़ाहुल्लाह और दीगर भी, जिस कदर उनका ताउन रहा है अल्लाह ताला उनके लिए सबसे बेहतरीन अजर अता फ़रमाए। अल्लाह ताला मुझे भी मजीद की तौफीक अता फ़रमाए, हमारी इन मेहनतों को जो अल्लाह की तौफीक से अंजाम पाई हैं अल्लाह ताला कबूल फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।